the name of Allah, the most beneficent and most merciful. Assalamu alaikum and good afternoon. I, Iqra Asim, welcome you all in this webinar organized by Department of Secondary Education. The topic of today's webinar is research, what, why and how. In today's webinar, our Honorable VC Sahiba, Professor Dr. Bushra Mirza, the Chairperson of Department of Secondary Education, Dr. Ghazala Noreen, and Resource Person, Professor and Chairman of Department of Advanced Studies in Education, Institute of Education and Research, the University of the Punjab, Professor Dr. Muhammad Shahid Farooq, have joined us. First of all, I would like to pay thanks to all these personalities for providing us such a great informative session. Now I would like to Ms. Hira Akash for the recitation of the holy verses of Quran. أعوذ بالله من الشيطان Hello. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. कुछ आपकी आवाज में प्रॉब्लम था? आप मेरा ख्याल मेरी आवाज आ रही है आपको? Yes, ma'am. Yes, ma'am. आपकी क्लियर है. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. First of all, I would like to welcome our today's chief guest. Worthy Vice Chancellor of SEWU, Professor Dr. Bushra Mirza. I also welcome to all faculty members and students on today's webinar with title Research, What, Why and How. The main purpose of organizing this webinar is to make our students aware about research and its importance for teacher and teacher education programs. Firstly, educational research significantly contributes to both educational theory and educational practice. As a professional, you need to know how to find, understand, and evaluate these findings to improve your teaching skills. Secondly, if some of you will decide to become educational researcher, a career in research opens the door to a variety of employment opportunities in universities, in research centers, and in business and industry. As I already mentioned, our the Vice Chancellor, Professor Dr. Bushra Mirza, is the chief guest of today's event. She is an eminent educationist and researcher. Before joining SEWU as a Vice Chancellor, she was working as a professor and chairperson, Department of Biochemistry in Qaid-e-Azam University. She completed her PhD from the world's highest ranking university, the University of Cambridge, and postdoc from the University of North Carolina. She has an extensive teaching experience at university level and has been awarded the Medal of Distinction by the Government of Pakistan for her services in this regard. She was also awarded the Pakistan Academy of Sciences Gold Medal, as well as the Best Young Scientist Award by the Higher Education Commission of Pakistan. Her position in the field of research needs no introduction.
She has supervised 25 PhD students and more than 133 MPhil students. She has published more than 200 research papers. Professor Dr. Bushra is also a member of selection board of various public and private universities, members board of governors, International Islamic University, Islamabad, and other important committees. Thank you, madam, for your presence and support to conduct this webinar. We invited Professor Dr. Muhammad Shahid Farooq, who is currently working as a chairman of Advanced Studies in Education at Institute of Education and Research, University of the Punjab, to share his research expertise with our faculty and students. There are quite few people who hold two PhD degrees in multiple disciplines. Dr. Shahid Farooq is one of them, and we're really proud of his achievement. He completed his PhD in science education in educational sciences from France and PhD in special education from Pakistan. He has his postdoc from France. Dr. Sab has supervised 148 master's theses, 45 MPhil theses, and 17 PhD scholars. LCWU welcomes you in today's webinar, and it's our honor to have you on this occasion. Now I would like to request our worthy Vice Chancellor, Professor Dr. Bushra Mirza, to grace this event with our views. Assalamu alaikum. Can you hear me? Yes. Yes, madam. Okay. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First of all, I must congratulate Department of Secondary Education, their head of the department, Dr. Ghazala, and her team, for organizing this event, because I think the topic is research, what, why, and how. It's very important to learn about research in a university, because it's research which makes a university different from a college, and especially an institution like LCWU, which had a historical perspective of being a college. There is a lot of need to ensure that our faculty and our students understand the importance and the dynamics of the research, because that is how we can consider ourselves as a full-fledged or a good standard university if we develop the culture of research and develop the aptitude for research. I'm so glad that our resource person is a very accomplished person, and having two PhDs is wonderful achievement, as well as an extensive experience of research in Pakistan as well as abroad. I'm sure his presence will be very is going to be very valuable for all our students as well as faculty. I personally think that research is needed in every field, but particularly in education, we all realize that things are changing so fast that our education system or the mechanism how we are imparting education to our next generation really needs to be revisited. And for that, of course, research is the way forward, that we know that what are the requirements, what are the best practices, and how we can sort of improve our education system. And as I said, things are changing so fast that now it's very important that we revisit all the dynamics of our education system. And because there are some cultural, as you know, some indigenous aspects of every education system, therefore it's so very important that we do not just depend upon research being carried out in western part of the world, but we do conduct research in our local setup, so that we can develop these strategies and mechanisms which are most suitable for our environment, for our students. So again, I congratulate Dr. Ghazala and her team for organizing this very much needed seminar for the training of our student and faculty member. And I thank our resource person very much for being with us. I'm sure it's going to be very productive
afternoon for our students as well as faculty members. Thank you very much. Thank you, madam, for your precious time to grace this event. Here I would like to take the opportunity to thank you for support for organizing this seminar. Without your encouragement and your vision to improve the research culture in the university, I think we are not able to conduct this activity. Thank you so much. Now I would like to call Dr. Shahid Farooq to share his expertise on research with our students and faculty members. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First of all, I am thankful to a renowned expert, academician and researcher, Professor Dr. Bushra Mirza, Vice Chancellor LCWU, and Chairperson Department of Secondary Education, Dr. Ghazala Noreen, and our young host, young faculty members, Hira Akash and Ikra Asam, for being provided this opportunity to me to have this session. Members of the faculty and the students, today our topic for today's discussion is a very simple. If you want, I can share with you the presentation as well. It's very simple as well as a very interesting thing. There is a question of research, and if we divide this question into sub questions, then we have three different questions. Firstly, we have a question that what is research, and second is why we are very much interested in research. And our third thing is, if we are interested in conducting research, then how we can go for it. So these are the three questions before us: what, why, and how. Inshallah, we'll discuss the basic things of these three questions and try to address these things. Our first question is, what is research? There are so many different things people have written in so many books, but in a very simple way, it is actually an effort to know. हमारी पूरी कोशिश किस बात पे है? जाना जाए चीजों को. चीजें हैं क्या, कैसे हैं. अगर इस पे बहुत ज्यादा लिखा गया, बहुत ज्यादा लोगों ने इस पे तहकीक इस बात पे भी की कि ये फील्ड ऑफ क्या है, ये डिसिप्लिन क्या है, और इस डिसिप्लिन को हम कैसे आगे लेके चल सकते हैं. लेकिन हमेशा से जब भी हम जानने की कोशिश करते हैं, इट इज अ नेचुरल कि वी हैव सम क्वेश्चंस इन आवर माइंड एंड वी ट्राई टू आंसर ऑल दोस क्वेश्चंस. अगर सवाल नहीं उठेगा तो जवाब नहीं आएगा, और अगर जवाब की जरूरत नहीं पड़ेगी तो फिर हमें तहकीक की जरूरत नहीं पड़ेगी. लेकिन आज की दुनिया और आज से पहले की दुनिया, अगर हम इसको देखें, तो इस बात की हमेशा से हमें जरूरत रही है कि हम चीज़ों को जानें, एक्सप्लोर करें. और कितना ज़्यादा इस पे एम्फेसिस है एक्सप्लोरेशन ऑफ नेचर पे, लोग चीज़ों को जानने पे, अलूम को जानने पे, तो हम वारस हैं एक बहुत बड़े विरसे के, जिसमें हमारे जो मुस्लिम साइंटिस्ट हैं उनकी पूरी कंट्रीब्यूशंस हैं. और आज की दुनिया में सबसे आगे वही है जिस जो तहकीक के मैदान में सबसे आगे है, जिनके यहाँ रिसर्च बहुत एडवांस्ड है, उनके यहाँ क्वालिटी ऑफ लाइफ भी बहुत एडवांस्ड है, कंफर्टेबल जोन के अंदर वो उनकी आवाम जो है वो भी रह रही है. तो आज के मसाइल, इंसानी मसाइल और इंसानी ज़िंदगी और क्वालिटी ऑफ लाइफ और हमारी जितनी भी फंक्शनिंग्स हैं, इन सब का तल्लुक बेसिकली जिस चीज़ के साथ हम जोड़ते हैं वो है कि हमें मसाइल का अदराक कैसे है और हम उन मसाइल का सलूशन क्या लेके आते हैं. जितना ज़्यादा किसी भी मसले का अदराक हमें बेहतर होगा, उतना ही ज़्यादा हमारे पास जो उसका सलूशन है वो भी नीडेड होगा. और जितना अच्छा हम सलूशन लेके आएंगे, उतनी ही ज़्यादा
जो क्वालिटी ऑफ फंक्शनिंग है, क्वालिटी ऑफ लाइफ है, वो बेहतर होती चले जाएगी। तो कुछ क्वेश्चंस हैं जिनका हम हमेशा से जब भी हम तहकीक के बारे में सोचते हैं या तहकीक के मैदान में हम आगे जाने की कोशिश करते हैं, हमारे यहाँ क्वेश्चन क्या आता है कि व्हाट डू आई वांट टू नो, ये भी एक सवाल है कि मुझे ये तो पता हो कि मुझे क्या जानना चाहिए, और फिर सवाल है कि हाउ डू आई वांट टू गेन नॉलेज, कैसे करूँ इसको, और फिर ये भी एक सवाल है कि मुझे आखिर जानने की ज़रूरत क्यों है। तो ये तीन बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं कि जब भी हम तहकीक की बात करेंगे, रिसर्च की बात करेंगे, मसाइल के हल की बात करेंगे, मसाइल को जानने की बात करेंगे, तो ये तीनों बातें बड़ी ज़रूरी हैं कि हमें ये समझ आए कि रिसर्च क्या चीज़ है और इस रिसर्च को आखिर हमें क्यों करना है, और फिर रिसर्च को अगर हमें करना है तो दुनिया भर में रिसर्च करने के जो असलूब हैं, जो मेथड जो टेक्नोलॉजीज हैं, जो टेक्निक्स लोग यूज करते हैं, रिसर्च को अगर हम देखना चाहें कि रिसर्च क्या है, तो इसके बारे में हम ये कहते हैं कि रिसर्च ग्रुप ऑफ स्ट्रेटजी में एविडेंस कि हमें जब भी तहकीक की जरूरत है वो है एविडेंस। फिर हम कहते हैं रिसर्च क्या है, हम भी लोग इसको कहते हैं कि ये एक स्पेशल बॉडी मेथड्स का मजमूआ है, बहुत सारे टूल्स का मजमूआ है, बहुत सारे टेक्निक्स का मजमूआ है। तो ये सारे की सारी चीज़ें अगर हम एक साथ लेके चलें, कुछ लोगों का ख्याल है कि फिर हम कहते हैं इसे रिसर्च एक पर्पसफुल एक्टिविटी का नाम है। रिसर्च बराबर रिसर्च नहीं है, और रिसर्च जो है ये खामहा का भी कोई काम नहीं है, बल्कि रिसर्च एक सोची समझी पर्पसफुल एक्टिविटी का नाम है। और फिर ये एक्टिविटी भी कैसी है, दैट इज फंक्शनल एक्टिविटी, यानी ये भी कोई एक्टिविटी फॉर एक्टिविटी नहीं है, बल्कि व्हाटसोएवर द पीपल आर डूइंग, व्हाटसोएवर वी आर इंटरेस्टेड टू डू, that should be purposeful and that should be implementable, functional हो, उसे कहीं ना कहीं कोई ना कोई stakeholder उसका beneficiary बनने वाला हो। तो ये भी लोग कहते हैं कि एक ऐसा body of knowledge जिसके नतीजे में ये सारी चीज़ें हो रही हों, तो हम कहते हैं कि ये research है। कुछ लोग कहते हैं कि ये एक process है चीज़ों को address करने का, चीज़ों को देखने का, चीज़ों को जांचने का, चीज़ों को explore करने का, realities को explore करने का, नए नॉलेज की क्रिएशन का। तो ये एक असलूब है, ये एक प्रोसेस है, और अगर इस प्रोसेस को हम अडॉप्ट कर लें तो जो कुछ हम कर रहे होंगे, साइंस की जुबान में हम उसे कहते हैं कि ये तहकीक है या रिसर्च है। रिसर्च हमेशा, जब हमने कहा कि ये पर्पसफुल है, रिसर्च हमने कहा कि ये जानने का नाम है, तो इसका मतलब है हम उसको जानने की कोशिश करने जा रहे हैं जिसको हम पहले से नहीं जानते, और जिस चीज़ को हम पहले से नहीं जानते और उसके बारे में हम जानना चाह रहे हैं, इसका मतलब है कि वी आर क्रिएटिंग अ न्यू स्पेस फॉर द पीपल, वी आर क्रिएटिंग अ न्यू वर्ल्ड फॉर द पीपल टू लिव इन, वी आर क्रिएटिंग न्यू डिफरेंट मैकेनिज्म्स, डिफरेंट टेक्निक्स टू अकम्पलिश एनी जॉब। तो हम कोई एक नया काम करने जा रहे हैं, एक नई चीज़ लेके आना चाह रहे हैं, तो इसलिए हम कहते हैं कि जो रिसर्च है ये तख्लीके इलम जो है उसका एक जरिया है। तो रिसर्च हम तभी करेंगे कि जब हमें क्रिएशन ऑफ नॉलेज करना है, कोई नई चीज़ लेके आनी है। अमूमन हमारे यहाँ क्या है, हम रिसर्च को आम तौर पे हमारा एज ए ले मैन अगर हम देखें तो लोग ये समझते हैं कि जहाँ इन्वेंशन सामने आती हैं, जहाँ चीज़ें, तो हम जो ही रिसर्च का जिक्र करते हैं तो बहुत सारी हमारे जेन में लैब्स के कॉन्सेप्ट और इस तरह के इंस्ट्रूमेंट्स के कॉन्सेप्ट और बहुत सारी चीज़ें आना शुरू हो जाती हैं। लेकिन चूँकि हमारे पास एक डाइवर्स अरे ऑफ डिसिप्लिन्स एंड फील्ड्स है, ज़िंदगी के बेशुमार शोबा आजात हैं, और हर हर शोबे के अंदर हम जिद्दत भी चाहते हैं, हम उसके अंदर नई चीज़ें भी चाहते हैं, हम उसके अंदर मज़ीद बेहतरी भी चाहते हैं, तो लिहाजा ये सारे काम करने के लिए हमें जिस चीज़ का सहारा लेना पड़ता है, दैट इज़ नोन एज रिसर्च। रिसर्च के बारे में ये भी ख्याल है कि चूँकि फितरत रेगुलर है, फितरत एक तरतीब के अंदर है, देर इज़ एन ऑर्डर
एंड रेगुलरिटी इन द वर्ल्ड. कायनात के अंदर, नेचर के अंदर कोई चीज बेतरतीबी नहीं है. फिर ये भी लोग कहते हैं कि यस वी कैन नो नेचर. ऐसी बात भी नहीं है कि कायनात को हम मुसख़र नहीं कर सकते, कायनात के अंदर हम मुतज़न नहीं हो सकते और हम नए जो जवाहर हैं उनको तलाश नहीं कर सकते, हम नए हॉरिजन्स को तलाश नहीं कर सकते, हम नई दुनिया नहीं बसा सकते. तो ऐसा नहीं है. तो ये भी एक बिलीफ सिस्टम है. यस वी कैन डू, यस वी कैन नो. और कुरान हकीम के अंदर तहकीक के बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को गौर की, फिक्र की, तदब्बर की, तहकीक की, इंसान को हदायत की, क्या इंसान वतज़न हो, कायनात में देख, ये कहकशाएँ देख, ये समंदरों की गहराइयों को देख, ये फ़ज़ाएँ, ये हवाएँ, ये चरें, ये परें. तो ये बड़ी चीज़ें सारी मिलकर हम कहते हैं ये क्या बन रहा है, ये एक नेचुरल हैबिटेट है, नेचर बन रही है. तो इस नेचर के बारे में बिलीव सिस्टम है कि यस हम इसे जान सकते हैं, हम इसे एक्सप्लोर कर सकते हैं. दिस इज़ वाई कि जब हम साइंस की बात करते हैं तो जब मैटर पे काम शुरू हुआ तो आप देखें साइंटिस्ट कहाँ तक पहुँचे, चलते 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 न्यूक्लियस तक बातें आ गई और फिर इससे आगे हॉरिजन गए, उस न्यूक्लियस अंदर वतजन होकर देखा कि नहीं इसके अंदर एक और जहान आबाद है, इसके अंदर तो और चीज़ें मौजूद हैं. ये क्या है, ये कोई बिलीफ सिस्टम है साइंटिस्ट का, रिसर्चर्स का, कि यस वी कैन नो, यस नेचर कैन बी एक्सप्लोर्ड. तो ये एक्सप्लोरेशन है कि हम आगे बढ़ते हैं और हम जितने नेचुरल फिनोमेनाज हैं हम उन तमाम फिनोमेनाज को स्टडी करते हैं और हम उन तमाम फिनोमेनाज से नई चीज़ें, नई बातें लेके आते हैं. बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जिन्हें हम कहते हैं कि हाँ ये तो ऐसे ही है, तो कहता नहीं ऐसा नहीं होता, बल्कि किसी के सही होने के लिए या किसी के गलत होने के लिए हमें एविडेंस की ज़रूरत होती है. यानी रिसर्चर जब भी बात करेगा विदाउट एविडेंस नहीं करेगा, रिसर्चर जब भी बात करेगा वो परसेप्शन पे, मफरूजों पे, वो ऐसे नहीं बात करेगा. तहकीक के नतीजे में जो चीज़ सामने आएगी वो हमेशा एक कंसोलिडेटेड एफर्ट होगी, वो एक वेल थॉट प्रोसेस के नतीजे में आने वाले फैक्ट्स होंगे और वो फैक्ट्स जब आगे बढ़ेंगे तो वो क्या कर रहे होंगे, या किसी चीज़ के सही होने की दलील बन रहे होंगे या फिर किसी चीज़ के गलत होने की दलील बन रहे होंगे, या किसी फैक्ट को वो जस्ट उसको टेस्टिफाई कर रहे होंगे तो उसके नतीजे में उसकी वेरिफिकेशन होगी या फिर उसकी वेरिफिकेशन फॉल्सिफिकेशन की सूरत में हमारे सामने आ रही होगी. लेकिन ये सारी बातें, ये सारी चीज़ें जब भी हम रिसर्च पे आगे बढ़ेंगे तो हमें कुछ स्किल्स, कुछ महारतें, कुछ बातें हमें ज़रूर सीखना होगी और कुछ एक ख़ास माइंडसेट के साथ हमें चीज़ों को स्ट्राइक करना होगा, एक साथ सिस्टमेटिक एफर्ट के साथ हमें चलना होगा. तो जब भी हम तहकीक की बातें करते हैं तो तहकीक जो है, ये रिसर्च जब हम पढ़ते हैं या डिस्कस करते हैं तो रिसर्च हमें किस काबिल बनाती है, कुछ चीज़ें, कुछ स्किल्स, कुछ कॉम्पिटेंसीज हमारे अंदर डिवेलप करती है. उनमें से नंबर वन पे क्या है, दैट इज़ सेंस ऑफ एक्सप्लोरेशन. सेंस ऑफ एक्सप्लोरेशन क्या है, कि हम नए आइडियाज़ को जनरेट कर सकते हों. और ये सारी चीज़ें कब होंगी, कि जब हम, हमारी ऑब्जर्वेशन बड़ी स्ट्रांग किस्म की होगी, व्हेन वी आर अ वेरी क्रिटिकल ऑब्जर्वर. ऐसा नहीं है कि एक रिसर्चर कहीं से घूम के निकल गया और उसे कोई पूछे कि आपने क्या देखा, तो वो के कुछ भी नहीं देखा, बस मैं तो ऐसे गया, ऐसे घूमा और वापस आ गया. नो, ये ट्रेनिंग है, एक माइंड ओरिएंटेशन है. और वो माइंड ओरिएंटेशन क्या है, कि रिसर्च की ट्रेनिंग, रिसर्च का पढ़ना, रिसर्च में हम जो स्किल्स और एक्सपर्टीज लेते हैं या हमारी जो कॉम्पिटेंसीज डिवेलप होती हैं, तो वो हमें सबसे पहले जो चीज़ रिक्वायर करती हैं हमारे से, वो क्या है, कि वी शुड बी क्रिटिकल ऑब्जर्वर. हमारे पास चीज़ों को देखने का एक नया ढंग हो और वी शुड बी एबल टू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स. अगर हम चीज़ों को रूटीन के अंदर देखते चले जाएं, रूटीन के अंदर देखते चले जाएं, तो नई चीज़ क्या आएगी, नई चीज़ें कब आएंगी, कि व्हेन वी विल थिंक आउट ऑफ द बॉक्स. हम चीज़ों को रूटीन से हट के देखने की कोशिश करें, हम चीज़ों को एक डिफरेंट वे में देखने की कोशिश करें, हमारा जो उसको देखने का अंदाज है वो दूसरों से डिफरेंट हो. एंड इफ़ वी आर ऑब्जर्विंग द थिंग्स विद द सेम ग्लासेस,
तो फितरत में सब एक रंग की चीजें नजर आएंगी, लेकिन फितरत के अंदर डाइवर्सिटी है, कायनात के अंदर डाइवर्सिटी है। अब किसी चीज को उठा के देख लें, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतनी ज्यादा डाइवर्सिटी रखी हुई है, अब उस डाइवर्सिटी को हमने कैसे चैनलाइज करना है। रिसर्चर उन तमाम सलाहियतों को, अल्लाह की दी हुई उन तमाम कॉम्पिटेंसीज को कैसे बुरेकार लाता है, तो उसके अंदर नंबर वन पे क्या है कि वो क्रिटिकल ऑब्जर्वर होगा, और ये उसकी प्री रेक्विजिट्स हैं। जब यहाँ से स्टार्ट लेता है तो फिर उसके अंदर एक सेंस ऑफ एक्सप्लोरेशन जो है, एक स्किल जो है उसके अंदर, एक कॉम्पिटेंसी जो है वो डिवेल्प होती है, कि वो न्यू आइडियाज़ को सोचता है, न्यू आइडियाज़ को वो जनरेट करता है, और दूसरों से हट के सोचता है, दूसरों से चीज़ों को बड़े मुख्तलिफ अंदाज में देखने का आदी होता है। जितनी आपके पास इन्वेंशन है, इफ़ वी गो थ्रू ऑल दीज इन्वेंशन को अगर आप देख लें, तो इसका मतलब है किसी ने दूसरे से डिफरेंट सोचा और एक नई चीज़ आ गई, फिर उससे अगले ने डिफरेंट सोचा तो एक नई चीज़ आ गई। अगर आप सिर्फ इस टेक्नोलॉजी को ही देख लें जिसको हम यूज़ करते हुए एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं, इसका मतलब है किसी ने इसको सोचा, किसी ने पहलू से हट के सोचा कि डेस्कटॉप की जगह हम मोबाइल टेक्नोलॉजी चले जाएं, और आमने सामने हम एक फिजिकल स्पेस के अंदर बैठने की बजाय हम एक वर्चुअल स्पेस के अंदर भी आमने सामने बैठ सकते हैं। इसका मतलब ये किसी ने सोचा, किसी ने ये आइडिया जनरेट किया और फिर इस आइडिया को मटेरियलाइज किया, फिर उसके ऊपर कितनी चीज़ें डेवलप हुई कि जिनमें से फिजिकल रिसोर्स से लेके सॉफ्टवेयर तक कितनी चीज़ें लोगों ने इस पर डिवेल्प की। इसका मतलब ये बात हमारे अंदर एज ए रिसर्चर एक स्किल जो है वो डिवेल्प होती है, दैट इज अ स्किल ऑफ एक्सप्लोरेशन। फिर उसके बाद डिस्क्रिप्शन, साइंटिस्ट का, रिसर्चर का चीज़ों को डिस्क्राइब करने का अंदाज वो दूसरों से बहुत डिफरेंट होता है, इसलिए तो वो एक डिफरेंट नज़र से चीज़ों को देखता है, इसलिए कि वो आउट ऑफ बॉक्स चीज़ों को देखता है, इसलिए कि वो रूटीन से हट के चीज़ों को देखने का आदी होता है। तो अल्टीमेटली क्या है कि जब वो चीज़ों को एक डिफरेंट पैराए में देखने का आदी है, फिर वो चीज़ों को डिस्क्राइब भी डिफरेंट अंदाज में करता है। इसी तरह से चीज़ों के बारे में क्या फिनोमिनाज हैं और वो फिनोमिनाज कैसे ऑपरेट करते हैं, कैसे चलते हैं, उनको ये एक्सेल प्लेन जो है ये भी दूसरों से बड़ी डिफरेंट वे में करता है। तो सेंस ऑफ एक्सप्लेनेशन या जो स्किल ऑफ एक्सप्लेनेशन है, ये भी रिसर्च के बाद एक डिफरेंट अंदाज की डिवेलप होती है। जितने भी रिसर्चर्स होते हैं वो बहुत सारी प्रिडिक्शंस भी करते हैं, और ये प्रिडिक्शंस यकीनन उस तरह के नहीं हैं कि अगर आप ये समझें कि तमाम रिसर्चर या नजूमी भी होते हैं और वो मशीन को यह भी करते हैं कि ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा, ये हमारी प्रेडिक्शन जो है दैट इज़ वेरी मच डिफरेंट फ्रॉम रेस्ट ऑफ द अदर्स। ये सारी बातें हमने स्टार्ट से की, और वो क्या थी, प्रेडिक्शंस किस बात पे हो रही हैं, एविडेंस की बेस पे, एविडेंसेस की बेस पे रिसर्चर बताता है इफ दीज पैटर्न्स विल प्रिवेल एंड देन द नेक्स्ट पैटर्न विल बी दिस। हम रोज अगर आप इसको वेदर फोरकास्टिंग को देख लें तो किस बात पे कर रहे होते हैं, साइंटिस्ट ने ऑलरेडी से वेल डिफाइंड पैरामीटर्स हैं, उन पैरामीटर्स को देख के वहाँ से वो फैसला करते हैं कि व्हेन इट विल बी रेन, व्हेन इट विल बी हैवी रेन एंड व्हेन इट विल बी नो रेन। तो ये सारी बातें इसी तरह से हमारे सोशल साइंसेस के अंदर भी हैं, कि सोशल साइंसेस में भी प्रेडिक्शंस होती हैं। मसलन प्रेडिक्शन क्या है, अगर आप किसी भी उस्ताद से पूछते हैं तो वो आपको बता देता है, मुझे लगता है कि ये बच्चा ड्रॉप हो जाएगा, मुझे लगता है कि ये टॉप कर जाएगा, मुझे लगता है कि ये एवरेज पे रहेगा। अब ये जो उसका लगना है ये किस बात पे है, इसके पीछे वो तमाम एविडेंसेस हैं, डे टू डे जो इंट्रैक्शन है टीचर का स्टूडेंट के साथ, और स्टूडेंट का वो जो रेट ऑफ परफॉर्मेंस है डेली क्लासेस के अंदर, उसका जो रिस्पांस रेट है डिफरेंट असाइनमेंट्स और टास्क का, उन सब को देखते हुए वो बता रहा है कैसे कहते ये ड्रॉप हो जाएगा। टीचर के सामने वो तमाम उसकी एविडेंसेस और रैकेट है उसकी प्रेजेंस का और उसकी एब्सेंटीज का। रिसर्चर के पास भी एविडेंसेस मौजूद होते हैं, और उन एविडेंसेस की बेस पर रिसर्चर जब आगे बढ़ता है और फिर वो बताने की कोशिश करता है कि यस इसके नतीजे में आई थिंक इट विल हैपन। इसी तरह से इन्फ्लुएंस, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अभी हमने जैसे कहा कि रिसर्च इज ऑलवेज ए पर्पजफुल एक्टिविटी, अब एक नई चीज़ है, देर शुड बी रिसर्च दैट have the potential to create societal impact.
आज की सोशल साइंसेज की दुनिया में ये बातें होनी शुरू हो गई। देखिए अब रिसर्च हुई, फॉर एग्जांपल किसी ने एलईडी बल्ब ईजाद कर लिया, तो यस दैट हैज एन इन्फ्लुएंस, उसने पूरी मार्केट के डायनेमिक्स बदल दिए, उसने रोशनी के पूरे निज़ाम को चेंज कर दिया, एक लाइट की नए चीज़ें आ गई जो पहले जितने भी हमारे पास बल्ब्स थे या लाइट्स थी उनसे एक बेहतर चीज़ मार्केट में आ गई। तो दिस इज इन्फ्लुएंस ऑन दैट मार्केट, कि आज आप जाते हैं तो कोई पुराना बल्ब लेने की डिमांड ही नहीं करता, अब हर चीज़ नई आ रही है। सिमिलरली हमारे पास भी क्या है कि सोशल साइंसेज में और एजुकेशन जो है, इसको भी हम कहते हैं कि एजुकेशन भी एक सोशल साइंस है, तो अब यहाँ पे एक जो साइंस या स्किल वो ये भी है कि रिसर्च आपको इस काबिल बनाएगी, अलूम जो रिसर्च से रिलेटेड जो आप लेंगे, ट्रेनिंग जो लेंगे, या आपको इस काबिल बनाएगी कि यू शुड बी एबल टू कंडक्ट सच टाइप ऑफ रिसर्चेस कि जिनका सोशो इकोनॉमिक इम्पैक्ट हो, जिनका एक सोसाइटल इम्पैक्ट हो। आपका टॉपिक, आपका किया हुआ काम, जब उस पर आप रिसर्च अपनी कंप्लीट करें तो वो वर्थ वाइल हो, वो यूजेबल हो। रिसर्च इन नॉट टू फॉर टू पुट दीज रिसर्च इन द लाइब्रेरीज, टू शेल्फ देम इन योर हाउस। कोई ऐसी बात नहीं है कि एक रिसर्च किसी ने की, शेल्फ पे लगा दें, ड्रॉ में रख दें, घर रख दें उसको संभाल के, ऐसा नहीं है। रिसर्च इज ऑलवेज फॉर द बेनिफिट ऑफ द पीपल। तो रिसर्च जब तक इन्फ्लुएंस नहीं करती तब तक उस रिसर्च से लोग मुस्तफीद नहीं हो सकते। तो इसलिए कहते हैं खूबी ये भी इसमें है कि रिसर्च जब आप करेंगे तो रिसर्चर इन्फ्लुएंशियल होता है, सोसाइटी पे उसका एक असर होता है, वो जो बात करता है, वो जो एविडेंसेस लेके आता है, जब वो सोसाइटी के सामने रखता है तो सोसाइटी उनसे मुतासर हुए बगैर रह नहीं सकती। अब हमारे पास क्वेश्चन है कि आखिर एजुकेशनल रिसर्च हम क्यों करते हैं। अब जाहिर है जब हमने कहा कि एजुकेशन भी एक सोशल साइंस है, एजुकेशन भी एक पूरा डिसिप्लिन है, इसके अंदर भी बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स, बहुत सारे लोगों के मसाइल, उनका हल जो है वो हम जो फन तहकीक है एजुकेशन के अंदर, हम उससे लोगों को मुस्तफीद करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो सवाल ये है कि आखिर जो रिसर्च है, एजुकेशनल रिसर्च है, हम इसे क्यों पढ़ते हैं, तो उसकी वजह क्या है पढ़ने की। नंबर वन, एक तो हमें ये पता चले कि रिसर्च क्या है, हम रिसर्च लिटरेट हो जाएं। फिर इसलिए भी पढ़ते हैं कि हम सोसाइटी को रिसर्च ड्रिवन सोसाइटी बनाना चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि सोसाइटी के अंदर जितनी भी बातें हों वो रिसर्च ड्रिवन हो, हमारे जो डिसीजंस हैं वो इन्फॉर्म्ड डिसीजंस हों, हम जितनी भी करें डिसीजन मेकिंग वो सारे की सारी साउंड बेस्ड एविडेंसेस को, ऐसे डिसीजंस ना हो कि जिनकी वायबिलिटी क्वेश्चनेबल बन जाए। इसलिए कि जो भी डिसीजन आप करेंगे रियलिटी से, एविडेंस से हट के करेंगे तो वो कभी भी डिसीजन आपके वायबल नहीं होंगे। लेकिन अगर आपके डिसीजन एविडेंस बेस्ड हैं, डाटा के ऊपर बेस्ड करते हैं, तो वो आपके डिसीजन जो है वो ज़्यादा वायबल होंगे और वो लोगों के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे। हम इसलिए भी रिसर्च का पढ़ते हैं, सीखते हैं उसको, ताकि हम क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स जो हैं वो ले सकें, हमारे अंदर ये स्किल्स डिवेलप हो। अब ये भी एक हमें महारत इससे हासिल होती है कि हम क्यों रिसर्च के ऊपर क्रिटिसिज्म भी कर सकें, हमारे पास वो नॉलेज और वो रिसर्च के जो असूल हैं उनसे भी हमारी वाकफियत बने, ताकि हम जब कभी उन तमाम लोगों ने जो रिसर्च करके रखी हैं उनको देखें तो हमें पता चल जाए कि इनमें से कौन सी रिसर्च जो है वो क्वालिटी वाइज कहाँ पे रैंक होती है, किस रिसर्च का जो इम्पैक्ट है वो कैसे हो सकता है, और कौन सी रिसर्च जो है वो कहाँ पे यूज़ हो सकती है, किस रिसर्च के अंदर लिमिटेशन या उसके गैप्स या फॉल्ट्स क्या हैं, और क्या गैप्स किस रिसर्च के हम किस तरह से उनको ओवरकम कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि हमें ये देखना है कि जो हमारे एजुकेशनल प्रॉब्लम्स हैं, एजुकेशनल प्रॉब्लम्स अभी हम थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे कि किस तरह के हो सकते हैं, ये भी हमारा एक इस पे क्वेश्चन है कि हम रिसर्च आहर जो कर रहे हैं ये भी तो देखा जाए कि ये रिसर्च सोसाइटी के किस काम आती है। हमारे एजुकेशनल प्रॉब्लम्स जितने भी हैं रिलेटेड टू एजुकेशन, टीचिंग, लर्निंग प्रोसेस, उन तमाम को हमें कैसे सॉल्व करना है, इसके लिए भी हमारे पास एक रास्ता है, और वो ये है कि हम रिसर्च को सीखें।
रिसर्च को जैसे हमने कहा कि क्यों करते हैं, दो हमारे बड़े मकासद हैं रिसर्च को करने के। उनमें से पहला क्या है कि हम फैक्ट्स को इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, और दूसरा ये है कि जो ऑलरेडी हमारे पास इस्टेब्लिश फैक्ट्स हैं हम उनको टेस्ट करना चाहते हैं। यानी रिसर्च हम दो हमारे मेन जो बनते हैं इसके पर्पज रिसर्च करने के, वो ये, एक तो ये है कि हम नई रियलिटीज को एक्सप्लोर करें और खुद से नई चीज़ें सामने लेके आए, और दूसरा ये है कि अगर किसी ने कोई सलूशन हमें दिया है तो हम उसको फॉर ग्रांटेड ना लें। इसलिए कि रिसर्चर चीज़ों को फॉर ग्रांटेड नहीं लेता। क्यों नहीं लेता? जैसे अभी मैंने आपसे जिक्र किया कि रिसर्चर हमेशा जो है वो क्रिटिकल थिंकर होगा, वो हमेशा आउट ऑफ द बॉक्स देखेगा, उसकी ऑब्जर्वेशन दूसरों से हमेशा बड़ी डिफरेंट होगी, और जब रिसर्चर काम करने लगेगा तो उसका काम करने का अंदाज, उसके काम करने का ढंग, उसके काम का सलीका और उसकी ऑर्गेनाइजेशन वो बाकी तमाम लोगों से, लेमैन से बहुत डिफरेंट होगी। तो इसलिए रिसर्च हम इसलिए भी करते हैं कि रिसर्च में हम नए हकायक को जानें, नए अलूम की हम तख्लीक करें, नए जो हमारे पास वेज और टेक्निक्स हैं हम उनकी तख्लीक करें। और रिसर्च हमें ये भी स्किल सिखाती है कि जो कुछ ऑलरेडी हमें मिल रहा है उसको भी देखा जाए, परखा जाए कि कौन सी चीज़ कितनी अच्छी है। आपने देखा होगा नाइन्थ में जिस तरह से सबको याद होगा कि बायोजेनेसिस और ये बायोजेनेसिस की वहाँ पे जो टॉपिक्स हम डिस्कस करते हैं, तो बेसिकली वो क्या है कि एक रिसर्च को उस्ताद की हुई रिसर्च को शागिर्द जो है वो चैलेंज करता है, और जब चैलेंज करता है तो एविडेंस बेस्ड करता है, और उसके बाद क्या होता है, दुनिया की सारी थीरी जो है वो बदल जाती है। तो अब ये भी क्या चीज़ें हैं, इसका मतलब ये हुआ कि जब हम रिसर्च करने के बारे में सोचते हैं तो ये हमारे मकासद में से है। ये भी देखा जाए कि जो कुछ लोगों ने रिसर्च की वो रिसर्च आज उसको परख के देखा जाए कि आज के माहौल में कितनी अथेंटिक है। स्पेशली जब हम सोशल साइंसेस की बात करते हैं तो यहाँ पे सोशल कॉन्टेक्स्ट इन्वॉल्व है। हम बहुत सारी रिसर्च देखते हैं जो डिफरेंट दुनिया के जो एडवांस कंट्रीज हैं वहाँ से हमारे पास होके आ रही हैं रिसर्चेज, हम उनके जर्नल्स, पेपर्स, रिपोर्ट्स, बहुत सारी चीज़ें देख रहे होते हैं। अब हमारे काम करने का क्या, ये भी देखा जाए कि जो मसाइल का हल उन्होंने अपने मसाइल का तलाश किया वो वाला हल हमारे यहाँ भी किस कदर एप्लीकेबल है, किस कदर हम उसको यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये चीज़ें भी जानने के लिए हम रिसर्च कर रहे होते हैं। रिसर्च जो है, अब अगला सवाल हमारा ये है कि ये देखा जाए कि आखिर हम रिसर्च को करें कैसे। रिसर्च अगर हम करना चाहें तो कैसे करें, ये हमारा एक आज का जो सबसे बड़ा सवाल है वो यही है कि हम रिसर्च को कैसे करें, हाउ वी शुड गो फॉर दिस। अब रिसर्च करने के लिए सबसे पहला जो हमारे सामने चैलेंज आता है, जो सबसे पहला सवाल आता है वो ये है कि ये रिसर्च किस पे करते हैं, ये रिसर्च टॉपिक्स कहाँ से आते हैं जिसके ऊपर लोग काम करते हैं। ये हमारा सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि ये देखा जाए कि हमारे पास जो रिसर्च टॉपिक्स हैं ये कहाँ से आते हैं, कैसे बनते हैं, लोग इनको कैसे बनाते हैं, कैसे पता चलता है कि मुझे इसके ऊपर रिसर्च करनी चाहिए। और एज ए स्टूडेंट ऑफ एजुकेशन अगर मुझे देखना हो कि मुझे रिसर्च करनी है तो मुझे कौन बताएगा कि किस पे रिसर्च हो सकती है, किस
यस मैम हेलो मिस इकरा यस मिस मिस आपको मेरी आवाज आ रही है सिकरा आपकी आवाज आ रही है ये डॉक्टर शाहिद फारूक ने लेफ्ट कर दिया नहीं आई थिंक उनका इंटरनेट इश्यू है ठीक है मिसिकरा आपने कोऑर्डिनेट किया डॉक्टर शाहिद से जी मिस आई एम ट्राइंग टू कांटेक्ट हिम एक्चुअली मैम उनका थोड़ा इलेक्ट्रिसिटी इश्यू हुआ वो रिसोल्व हो गया बस अब इंटरनेट मेंटेन कर रहे हैं have joined us.
अस्सलामुअलैकुम जी, सॉरी फॉर इंटरप्शन, हमारी लाइट थोड़ी सी डिस्कनेक्ट हुई तो उस वजह से हमारा प्रॉब्लम आ गया इसमें। अच्छा जी, तुम्हारी डिस्कशन इस बात पे पहुंची थी कि हमारा क्वेश्चन ये सबसे बड़ा बनता है कि हमें आखिर टॉपिक मिलेंगे कहाँ से जिनके हम ऊपर रिसर्च करेंगे। दूसरा सवाल हमारे सामने यह आएगा कि हम कहाँ रिसर्च करें, एजुकेशनल रिसर्चर कहाँ रिसर्च करे, उसकी कहाँ से लैब आएगी जहाँ पर वो काम करेगा। फिर ये भी एक सवाल है कि आखिर करेगा कौन, कौन रिसर्च करे, कौन बनेगा रिसर्चर। तो ये ऐसे ही सवाल है जैसे सवाल लोग करते हैं कौन बढ़ेगा, कौन बनेगा करोड़पति। तो यहाँ ये भी एक सवाल है कि रिसर्चर कौन बनेगा, इसलिए कि बहुत सारे लोग रिसर्चर बाई पैशन नहीं बनते। बहुत सारे लोग जस्ट रिसर्च को लेते हैं जस्ट फॉर द सेक ऑफ डिग्री। तो ये भी एक सवाल है कि रिसर्चर बनेगा कौन। फिर ये भी आज का एक बड़ा सवाल है कि जो वो रिसर्च करेंगे वो रिसर्च कहाँ यूज़ होगी और वो रिसर्च कौन यूज़ करेगा, ये भी एक सवाल है। मैंने रिसर्च की, आपने रिसर्च की, तो बड़ा सवाल ये भी है कि वो रिसर्च कैसे शेयर करें, कैसे लोगों को पता चले कि हमने रिसर्च की है और हम ये रिसर्च करने जा रहे हैं या हमने ये मुकम्मल कर ली है और इसका नतीजा ये निकला है और हम आपके लिए एक नई चीज़ लेके आए हैं। एक जो प्रॉब्लम था उसको हमने एक्सप्लोर कर लिया, जो प्रॉब्लम मौजूद था उसका हमने सोल्यूशन ढूंढ लिया। और फिर ये भी सवाल है, जब हमने कहा कि रिसर्च जो है ये एक पर्पसफुल एक्टिविटी है, तो पैसा कहाँ से आएगा, फंड कौन करेगा, कौन देगा पैसा जिसकी बेस के ऊपर हम ये काम कर सकते हैं। तो हमें इन तमाम सवालों के जो जवाब हैं वो यकीनन हमें ढूंढना होते हैं कि ये तमाम चीज़ें कहाँ से आएंगी, ये तमाम चीज़ें कैसे बनेंगी। अगर हम इसको एड्रेस करना चाहें कि हमारे जो रिसर्च टॉपिक्स हैं वो कहाँ से आते हैं, तो बड़ा इंटरेस्टिंग इसका सलूशन है और बड़ा इंटरेस्टिंग इसका जवाब है कि रिसर्च प्रॉब्लम्स आर एवरीवेयर अराउंड अस, वेयर एवर वी आर वॉकिंग, वेयर एवर वी आर लिविंग, द प्रॉब्लम्स आर देयर। इसलिए कि रिसर्च हमेशा मसाइल के हल के लिए होती है। और रिसर्च में हम जब आगे बढ़ते हैं तो हम क्या कहते हैं कि हमारा प्रॉब्लम क्या है, रिसर्च प्रॉब्लम जिसको हम एड्रेस करने जा रहे हैं। अब अगर हम एजुकेशन को देखते हैं तो हमारे पास एजुकेशन के अंदर जो लोग मौजूद होते हैं कौन कौन हो सकते हैं, अगर आप इन सब को एनलिस्ट करें कि आपके पास जो लोग हैं वो कौन कौन हैं जो रिसर्च के अंदर आपके पार्टिसिपेंट हो सकते हैं या जहाँ पे आप रिसर्च करने जा रहे हैं वो रिसर्चर कहाँ कहाँ काम कर सकता है। तो हमारे पास अगर हम अपने डिसिप्लिन को देखें, अपने फील्ड को देखें, तो हमारे फील्ड के अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट कौन है, सबसे इम्पॉर्टेंट हमारे पास स्टूडेंट है। और स्टूडेंट जो है, अगर हम अपने स्टूडेंट को देखते हैं तो स्टूडेंट एक डाइवर्स पॉपुलेशन है, एक पूरी डाइवर्स उनकी बिलोंगिंग्स हैं जहाँ से वो हमारे पास पहुँच रहे होते हैं, जहाँ से हमारे पास वो आ रहे होते हैं। अब उन सबको समझना और उनके मसाइल का हल करना, ये भी हमारे पास एक टॉपिक मिलने का ज़रिया बनता है। हमारे पास बहुत सारे टीचर्स हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, बहुत सारे कोर्सेज हैं। अगर हम उधर अपनी नज़र को दौड़ाएँ तो हमें बहुत सारे मसाइल वहाँ से भी मिल जाएंगे। हमारे पास बहुत सारे लेवल्स के इंस्टीट्यूशंस हैं, अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन है, प्राइमरी है, एलिमेंट्री है, सेकेंडरी है, हायर एजुकेशन है, यूनिवर्सिटीज़ हैं, फॉर्मल एजुकेशन है, नॉन फॉर्मल एजुकेशन है, डिस्टेंट एजुकेशन है। तो हमारे पास कई सारे मोड्स हैं, कई सारी चीज़ें हैं। अगर हम अपनी नज़र उधर दौड़ाएँ, एक रिसर्चर की नज़र से हम उधर भी देखना चाहें, हमें बहुत सारे रिसर्चेबल टॉपिक वहाँ से भी मिल सकते हैं। फिर अगर हम क्या पढ़ाना है इसको देखने लगें तो बहुत सारे रिसर्च टॉपिक्स हमें वहाँ से भी मिल जाते हैं। कैसे पढ़ाना है, हाउ अ टीचर मे एक्ट इंटरेक्ट विद द चाइल्ड, तो ये जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है अगर हम इसके ऊपर फोकस करें
हमें इसमें बहुत सारे टॉपिक्स जो हैं हमारे सामने आ जाते हैं। लेकिन क्वेश्चन फिर वही है कि अगर हम इनको क्रिटिकल थिंकिंग से देखेंगे, उस नज़र से देखेंगे, तो फिर हमें बहुत सारे वहाँ से सोल्यूशन मिलना शुरू हो जाएंगे। लेकिन अगर हम उस नज़र से नहीं देखेंगे तो फिर हमें कोई प्रॉब्लम लगेगा ही नहीं, फिर हमें किसी को बताना पड़ेगा कि इस प्रॉब्लम पे आप कर लें। लेकिन सबसे खूबसूरत रिसर्च वो होती है कि जो एक रिसर्चर खुद से प्रॉब्लम तलाश करता है और फिर खुद से उसके ऊपर काम करता है, तो ये एक बड़ा इंजॉयबल एक्टिविटी है। और इसलिए रिसर्च इसलिए भी बड़ी इंजॉयबल होती है क्योंकि रिसर्च के बारे में बहुत सारी मिथ्स होती हैं कि ये बड़ी मुश्किल होती है, ये बड़ी टफ होती है, ये हर बंदे के बस का काम नहीं होता, हर किसी को रिसर्च करनी भी नहीं चाहिए, हर कोई कर भी नहीं सकता, हर किसी के अंदर इतनी अहलियत भी नहीं होती। तो ये सारे के सारे क्या हैं, ऑल दीज आर मिथ्स। हम बहुत सारे काम ऐसे हैं जो रोज करते हैं और हर बंदा करता है, लेकिन जब तक हम उनको एक खास अंदाज में अगर शिफ्ट नहीं करते तो तब तक हमारी वही एक्टिविटी पर्पसफुल एक्टिविटी बन जाती है। तो रिसर्च हमने कहा था ये क्या है, ये पर्पसफुल एक्टिविटी है, ये ऑर्गेनाइज्ड है, एक वेल थॉट प्रोसेस है जिसके नतीजे में हम चीज़ों को करने जा रहे होते हैं। और बहुत सारी चीज़ें तो लेमैन भी कर रहा होता है। मसलन अगर कोई प्रॉब्लम आप लेख लें और किसी के साथ भी डिस्कस करें, वो कुछ ना कुछ तो उसके बारे में आपको बताना शुरू कर देगा। और रिसर्चर अगर उसको अपनी एक एक्सपर्ट व्यू ले उसका और उसके ऊपर एक सोचा समझा एक सेट क्राइटेरिया अप्लाई करके देखे, एविडेंसेस को एक ख़ास अंदाज में वो कलेक्ट करे, ख़ास अंदाज में उनको एनालाइज करे, तो उसकी कोई बात लेमैन की कोई बात से बहुत ज़्यादा डिफरेंट होगी। मसलन अगर हम इस बात को देखने की कोशिश करें तो ये तो हमने जैसे शुरू में कहा था कि रिसर्च का मतलब होता है जानना, तो जानने के मुख्तलिफ तरीके होते हैं जो किताबें बताती हैं। पर्सनल एक्सपीरियंसेस हमारे ये सबसे बड़ा जरिया होता है हमारे जानने का, और यही हमें एक बहुत बड़ा सोर्स है हमारे पास कि ये पर्सनल एक्सपीरियंसेस हमें बहुत ज़्यादा सोर्स बनते हैं हमारे प्रॉब्लम्स को सर्च करने का। प्रॉब्लम्स आइडेंटिफिकेशन का बहुत बड़ा सोर्स, बहुत बड़ा जरिया हमारे पर्सनल एक्सपीरियंसेस बनते हैं। एज ए स्टूडेंट, एज ए टीचर, एज एन एक्सपर्ट, आप जितने भी जॉब्स परफॉर्म करते हैं, मैनेजेरियल जितने काम करते हैं, आप क्लासरूम मैनेजमेंट को देख रहे होते हैं, आप करिकुलम डेवलपमेंट को देख रहे होते हैं, आप असेसमेंट को देख रहे होते हैं। जैसे आज का सबसे बड़ा क्वेश्चन अगर कोई कहे कि क्या है, आज जिस सिनेरियो के अंदर, पोस्ट कोविड जिस सिचुएशन के अंदर आज हम प्रिवेल कर रहे हैं, फ्रॉम आवर प्राइमरी एजुकेशन टू हायर एजुकेशन, तो सबसे बड़ा जो सवालिया निशान जब रिसर्चर्स के सामने लग रहा है वो क्या आ रहा है, दैट्स असेसमेंट, कि हम इन वर्चुअल मोड्स पे कैसे अपने एग्जिस्टिंग सिस्टम को ट्रांसफॉर्म करें कि जो रिलायबल भी हो, जो बड़ा ट्रांसपेरेंट भी हो, और जिसके ऊपर सबका कॉन्फिडेंस और ट्रस्ट भी हो, और उसके अंदर किसी किस्म की भी जो बाहर से होने वाले अनफेयर मीन्स हैं वो सारे कंट्रोल्ड भी हों, तो हम कैसे उस फिजिकल एनवायरनमेंट का एक रेप्लिका एक वर्चुअल सिस्टम के अंदर तैयार करें। दिस इज़ वाई कि हम पिछले आप देखते जाएं कि एग्ज़ाम्स जो हैं कैसे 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 पोस्टपोन होते चले गए। अब एक साल विदाउट एग्ज़ाम जो थी वो प्रमोशन हुई और पिछले ग्रेड्स की बेस पे अगले ग्रेड दे दिए गए। इस साल आप देखें एक साल बाद भी हम एज ए रिसर्चर कोई सिस्टम नहीं दे सके, जो सिस्टम अथॉरिटीज़ जो हैं उसको इम्प्लीमेंट करती और उसके बाद एक बड़ा फॉल प्रूफ किस्म का एक सिस्टम जो है वो वजूद में आता और लोगों का उसके ऊपर पूरा ट्रस्ट भी होता, कॉन्फिडेंस भी होता, और उसके अंदर कोई गैप्स कोई चीज़ें इस तरह से वो ना आती। तो ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है हमारे पास कि जहाँ हम रह रहे हैं, जो कुछ हमारे पास एक्सपीरियंसेस हैं, हम वहाँ से भी ड्रॉ करते हैं प्रॉब्लम्स को, कि हम उन प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन लेके आएँ और फिर हम वहाँ पर उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए उन सॉल्यूशंस को इम्प्लीमेंट करें। बहुत सारी बातें हम अपनी ट्रेडिशन से भी जानते हैं। ट्रेडिशंस अच्छी भी होती हैं और ट्रेडिशंस ख़राब भी हो सकती हैं। बहुत सारी चीज़ें ट्रेडिशनली आ रही हैं हमारे पास, पहुंच रही हैं, बड़ी अच्छी होती हैं। अब वहाँ पे इसके दोनों तरह की चीज़ें हैं, इनके मेरिट्स भी होते हैं और डीमेरिट्स भी होते हैं। ट्रेडिशंस को
आप चैलेंज भी कर सकते हैं, और बहुत सारे ट्रेडिशन को आप कभी भी चैलेंज नहीं कर सकते, तो ये भी हमारे पास एक जरिया होता है जानने का। वहाँ से भी हमें कहीं ना कहीं से जो हमारे रिसर्च प्रॉब्लम है हमें वहाँ से मिल जाते हैं। हमारे पास एक ट्रेडिशनल मेथड चल रहा था, पेपर पेंसिल टेस्ट, ठीक है, बड़ा अच्छा था। अगर हम उसको चैलेंज ना करें तो हम न्यू इनोवेटिव जो हमारे वेज ऑफ असेसमेंट है हम उन पर जा ही नहीं सकते। हम इंडिजेनियस जो हमारे सॉल्यूशंस हैं उनकी तरफ देख नहीं सकते अगर हम उन्हीं ट्रेडिशनल वेज को फॉलो करते चले जाएं, और हम उन्हीं ट्रेडिशनल वेज के ऊपर क्वेश्चन ना लगाएं, और हम उन्हीं को क्रिटिकली देख के उनके ऊपर सवाल ना उठाएं। इसलिए कि जहाँ पे भी सवाल नहीं है वहाँ रिसर्च नहीं है। तो रिसर्च की जो पहली शर्त है, जो पहली ईंट है, वो है सवाल, सवाल उठाना, सवाल उठाने की सलाहियत पैदा करना, सवाल पूछना, सवाल करना। और सवाल हमेशा क्या है, व्हाट है, व्हाई है, हाउ है, व्हेन है, वेयर है, हाउ मच है, हाउ लॉन्ग है, ये सारे के सारे सवाल हैं। जब तक सवाल नहीं पूछते तब तक मसला आइडेंटिफाई नहीं होता, और जब तक सवाल नहीं होगा तब तक जवाब नहीं होगा, और जब तक जवाब नहीं आएगा तो मसले का हल नहीं आएगा। तो इसलिए हमारे लिए ये बड़ा ज़रूरी है कि हम इस चीज़ को भी जानते हों कि बहुत सारी चीज़ें हमने अपनी ट्रेडिशन से ली। मसलन अगर हम अपनी ट्रेडिशन के ऊपर इतना कारवन रहते कि नहीं, हमारे पास तो फिज़िकल जो हमारा क्लासरूम इंट्रैक्शन है हम उसी को मेनटेन करेंगे, उसके अलावा हम किसी को नहीं मानते, तो फिर क्या होना था, हम पिछले साल से लेकर अब तक जो इतना 1.5 साल 2 साल होने को है हम बिल्कुल स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी बंद करके बैठे होते। तो ये भी एक है कि हम क्या करते हैं, हम अपने ट्रेडिशंस को समटाइम्स सवाल भी करते हैं, और उनमें से नई ट्रेडिशंस जो है उनको हम वजूद में भी लाते हैं, नई चीज़ें भी लेके आते हैं, नए वेज को भी हम एक्सप्लोर करते हैं। बहुत सारी बातें हम अपने एक्सपर्ट से सीखते हैं, बहुत सारी बातें हम अपनी अथॉरिटीज से सीखते हैं। अब अच्छे बच्चे की तरह तो बड़ी अच्छी बात है, हमें बहुत सारी बातें जो अपने एक्सपर्ट से मिली हमने ली और हमने उनको मान लिया और हम उसको लेके आगे चल पड़े। बहुत सारी बातें हमने अपनी अथॉरिटीज से ली और हमने उन पर सवाल नहीं उठाया, सवाल नहीं पूछा, सवाल नहीं किया, और हम उनको इम्प्लीमेंट करते चले गए। लेकिन जब हम एक मुहक्किक की नज़र से, एक रिसर्चर की नज़र से, इस नज़र से जब हम चीज़ों को देखने की कोशिश करेंगे तो फिर हमारे सामने क्या आएगा कि एक्सपर्ट्स की ओपिनियन ले लें, और फिर उसके ऊपर सेकंड ओपिनियन ले लें, फिर उसके ऊपर थर्ड ओपिनियन ले लें, और फिर तीनों की ओपिनियन जो है उनको रख के आपस में मैच करके देखें। और अगर मैं इसमें यहाँ आपको एग्जांपल दूं, एजुकेशन में हमारे पास एक बहुत बड़ा फिनोमेना है, दैट वन इज ड्रॉप आउट फिनोमेना। अगर आप प्राइमरी स्कूल के स्टैटिस्टिक्स को देखेंगे तो वहां पे ड्रॉप आउट्स की एक बहुत बड़ी फिगर है जो स्पोर्ट होती है। अब वो जो इतनी बड़ी फिगर ड्रॉप आउट की आ रही है हमारे सामने, अगर हम उसी को देख लें तो बहुत सारे सवाल वहां से उठेंगे और बहुत सारे जवाब वहां से उठेंगे। अब हम कहते हैं आमतौर पे कि एक्सपर्ट्स की बात जो है वो बड़ी वैलिड होती है। तो हमने एक एक्सपर्ट से पूछा कि आपकी क्लास में ये बच्चा था, ये क्यों ड्रॉप हो गया, क्यों छोड़ गया? इसलिए कि कोई माँ बाप ऐसे बहुत कम मिलेंगे आपको जो ये चाहते हैं उनका बच्चा ना पढ़े, और जब वो स्कूल आ गया तो ये शो करता है उसके पेरेंट्स की रेडीनेस, उसके पेरेंट्स की कमिटमेंट कि यस दे आर विलिंग टू सेंड देयर चाइल्ड टू स्कूल, और वो चाहते हैं हमारा बच्चा पढ़े। और सबसे मुश्किल फैसला उनके लिए क्या होता है, ये फैसला करना कि कल से हमारा बच्चा स्कूल नहीं जाएगा। हमने टीचर से पूछा, उसने कहा ये नहीं पढ़ सकता। हमने क्लास के दूसरे टीचर से पूछा, उन्होंने कहा नहीं बिल्कुल नहीं पढ़ सकता। लेकिन वही बच्चा हम देखते हैं कि कहीं जाके वोकेशनल ट्रेनिंग लेता है, ज़बरदस्त किस्म का वो टेलरिंग एक्सपर्ट बन जाता है। वही बच्चा मैजन बनता है जो शानदार किस्म की कंस्ट्रक्शन करता है। वही बच्चा जाके मैकेनिक बनता है जो बहुत बड़े बड़े डॉक्टर्स और इंजीनियर्स की गाड़ी को एक नज़र से देख के बता देता है कि इसके साथ क्या मसला है, क्या प्रॉब्लम है, इसकी आवाज़ क्या बता रही है इसके इंजन के अंदर। वो इंजन जो बड़े बड़े एक्सपर्ट इंजीनियर्स ने जो तैयार किए हुए थे, एक प्राइमरी स्कूल से भागा हुआ बच्चा
जब वो जाता है, इसका मतलब ये हुआ कि एक्सपर्ट ने तो कहा था ये नहीं सीख सकता, एक्सपर्ट्स की राय तो थी कि इसकी कॉग्निशन जवाब दे गई है, एक्सपर्ट्स ने तो कहा ये तो डल है, ये तो नलायक है, ये तो कुंजेन है, हम नहीं पढ़ा सकते इसको, आप ले जाएं इसको स्कूल से। लेकिन एक छोटा काम नहीं कर सका, एक बहुत मुश्किल काम उसने जाकर सीख लिया। यानी छोटा काम क्या था कि उसको हम काउंटिंग सिखाते, उसको लैंग्वेज सिखाते, उसको हम सोशलाइजेशन सिखाते, ये हम नहीं सिखा सके। बड़ा काम उसने क्या कर लिया जाके उसी एज के अंदर, उसने एक गाड़ी का इंजन जो बहुत एक्सपर्ट्स ऑटोमोबाइल इंजीनियर्स ने डिजाइन किया, बनाया, कास्ट किया, मार्केट किया, ये 12 15 18 साल का बच्चा, ये वो सारी बातें जिसको हम मैट्रिक नहीं करवा सके, वो पूरा इंजन पड़ गया। एक्सपर्ट बन के उसने अपनी जो रोजी का अड्डा है वो लगा लिया, वहां से उसने अपनी लिवलीहुड कमाना शुरू कर दी। इसका मतलब है हमारे एक्सपर्ट्स ने तो कहा था नहीं पढ़ सकता, और उसने जाके साबित कर दिया कि आपके एक्सपर्ट्स की राय ठीक नहीं थी। तो ये भी हमारे पास एक जरिया बनता है हमारे टॉपिक्स को ढूंढने में, कि हम वहां भी देखते हैं कि जहां पे एक्सपर्ट्स की राय आपस में कंट्राडिक्ट कर रही है तो वहां से भी सवाल उठता है, तो आखिर फिर है क्या, तो आखिर फिर रियलिटी क्या है, हकायक क्या है और हकीकत क्या है। तो फिर हम वहां जब जाते हैं तो वहां से भी हमें रिसर्च प्रॉब्लम हमारे सामने आ जाते हैं। चीजों को हम लॉजिक से भी जानने की कोशिश करते हैं, और वो लॉजिक जो है वो इंडक्टिव भी हो सकता है और वो लॉजिक डिडक्टिव भी हो सकता है। और रिसर्च के अंदर हम ये दोनों तरह के काम करके देखते हैं, लॉजिकली चीजों को हम थ्रू इंडक्शन भी ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं, और थ्रू डिडक्शन भी हम चीजों को देखने की कोशिश करते हैं। लेकिन तहकीक में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, दैट इज़ द साइंटिफिक मेथड। तहकीक के अंदर कोई भी डिसिप्लिन हो, कोई भी फील्ड हो, कोई भी बॉडी ऑफ नॉलेज की तरफ आप बढ़ें, जब आप एज ए रिसर्चर आप उसकी तरफ आगे बढ़ते हैं तो वो आपको एक ही दावत फिक्र है, और वो क्या है कि ये हमारा सेट क्राइटेरिया है, ये हमारा सेट पैटर्न है, ये हमारे SOPs हैं इस काम को करने के। अगर आप इस पैटर्न पे चल के काम कर लेंगे तो जो कुछ आप कर रहे हैं उसका इनवान है तहकीक, उस काम को टाइटल दिया जा सकता है तहकीक। तो ये हमारे पास जो सबसे बेस्ट वे है, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो क्या है, वो हमारे पास साइंटिफिक मेथड है। साइंटिफिक मेथड के बारे में दोनों तरह की राय हो सकती है, इसके प्रो भी और इसके अगेंस्ट भी बात हो सकती है, लोग करते हैं इस पर। लेकिन साइंटिफिक मेथड ही एक ऐसा मेथड है जो आपके किए हुए काम को गारंटी करता है कि ये रिसर्च है, ये तहकीक है। और इट स्टार्ट फ्रॉम आस्किंग क्वेश्चंस। आपने कोई चीज़ भी देखी, जो भी आपका फील्ड ऑफ इंटरेस्ट है, जहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम फील हो रहा है, तो जब तक सवाल नहीं उठाएंगे तब तक बात आगे नहीं बढ़ेगी। तो तहकीक कैसे करें, या हाउ का जवाब हम कैसे इसमें तलाश कर सकते हैं, कि हमें प्रॉब्लम ढूंढना है और उस प्रॉब्लम के लिए हमें देखना है कि इस प्रॉब्लम को हम कैसे आगे ले जा सकते हैं। तो उसके लिए पहला स्टेप क्या है, पहला स्टेप है आस्किंग क्वेश्चंस। आप उसके बारे में सवाल उठाते हैं, सवाल पूछते हैं, और फिर जो आप सवाल उठाते हैं उन सवालों के बैकग्राउंड में भी जाने की कोशिश करते हैं, और जब उनके बैकग्राउंड में जाने की कोशिश आप करते हैं तो फिर आपको देखना पड़ता है कि इस तरह के सवाल किसी और ने भी उठाए। ये जिस चीज़ को मैं एक्सप्लोर करने जा रहा हूँ, किसी और ने भी पहले इसको देखा, किसी और ने भी इसके ऊपर काम किया, और ये मसला जो मुझे दरपेश है, ये मेरे सिस्टम को दरपेश है, ये मसला किसी और सिस्टम को भी दरपेश था। अगर उनको था तो उन्होंने इस मसले को कैसे एड्रेस किया, इसको हम कहते हैं कि हमने जो सवाल उठाया उसके बारे में हम उसका बैकग्राउंड जानने की कोशिश कर रहे हैं। और जब हमें बैकग्राउंड मिल जाता है तो फौरी तौर पे क्या होता है, ह्यूमन माइंड के अंदर कुछ चीज़ें प्रोसेस साथ साथ होना शुरू हो जाती हैं, जहाँ से हमें लगता है अच्छा ऐसा भी हो सकता है, या फिर ये हुआ होगा, या फिर इस तरह किया होगा, या फिर इस तरह करते तो ये बन जाना था, ये इसलिए हुआ है कि चूँकि इन्होंने इस तरह से किया है। तो ये साथ साथ प्रोबेबिलिटीज जो हैं हमारे माइंड के अंदर फॉर्म बनना शुरू हो जाती है, ये नेचुरल प्रोसेस है। मसलन
आप कोई डे टू डे का कोई मसला ले लें, कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई केस बन गया, कोई चीज़ हो गई ऐसी, तो आप फौरन क्या करते हैं, उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। और आपको फौरन चीज़ें जब मिल रही होती हैं तो जितने करेक्टर्स उसके अंदर शामिल होते हैं, जितने ऑस्पेक्ट्स उसके अंदर शामिल होते हैं, उन तमाम ऑस्पेक्ट्स के बारे में फौरन आप क्या करना शुरू कर देते हैं, आप फौरन उनके बारे में अपनी राय बनाना शुरू कर देते हैं। वो जो राय हम बना रहे होते हैं, उस राय को हम कहते हैं जो हमारे हाइपोथेसिस हैं, वो हमारे मफरूजात हैं, वो एक हमारे गैस हैं, एजुकेटेड गैस हैं, जो गैस हमने किस बेस पे बनाए, अपने सवालों की बेस पे, और हमने जितनी उसकी बैकग्राउंड पे जितना हमने किया, जिसको हम कहते हैं कि हम उसका रिव्यू कर रहे हैं, हम अखबारात को देख रहे हैं, हम जराइद को देख रहे हैं, उसके बाद मुख्तलिफ लोगों के जो टॉक्स हैं वो देख रहे हैं, इंटरव्यू सुन रहे हैं, तो मुख्तलिफ सोर्सेस, हम डिफरेंट किस्म की बुक्स पढ़ रहे हैं, रिपोर्ट्स पढ़ रहे हैं, तो वहाँ से भी हमारे साथ साथ कुछ ना कुछ चीज़ें चल रही होती है। अब वो जो हमारे मफरूजात बने हैं, उन मफरूजात को अब क्या है, हमने शुरू में एक बात की थी कि हम क्या करते हैं, या तो हम एस्टैब्लिश करते हैं फैक्ट्स को, और या फिर हम उनको टेस्ट करते हैं। इसी तरह से जो हमारे मफरूजात बनते हैं, हम उन मफरूजात की टेस्टिफिकेशन चाह रहे होते हैं कि जो हमारे ज़हन में बात आई है सही है, या ये हमारी बात जो है इसके अंदर प्रॉब्लम है, ये हमारी बात सही साबित होगी या सही साबित नहीं होगी, दो बातें इसके सामने आएंगी। अब जब हम उस पर एक्सपेरिमेंटेशन करते हैं या उसके बारे में जब हम एविडेंसेस इकट्ठी करते हैं, तो वो तमाम एविडेंसेज जो हमें मिल रही होती हैं उनकी बेस के ऊपर हम उसमें से रिजल्ट्स को ड्रा कर रहे होते हैं। वो जो रिजल्ट्स ड्रा करते हैं, अगर तो वही आ जाए जैसे हमने सोचा था, तो हम कहते हैं कि हमारा हाइपोथेसिस ट्रू था, हमारा मफरूजा ट्रू था। लेकिन अगर वो ना आए, इसका मतलब है हमारा मफरूजा सही नहीं था, या सम टाइम कुछ सही था और कुछ सही नहीं था, तो फिर हमारा पीछे हम वापस चले जाते हैं अपने इनिशियल स्टेप पे। उसका मतलब ये होता है कि जहाँ से मफरूजा बना था, जो हमारे जेन में एक खाका आया था, जो हमने गैस किया था, हमारा गैस सही नहीं था, तो हम दोबारा देखते हैं कि कहीं हमारे गैस के अंदर कोई मसला तो नहीं था। जिस चीज़ की बेस पे हमने अपना गैस किया था वो कितनी अथेंटिक थी, उस एविडेंस की कितनी, उसके ऊपर हमें कॉन्फिडेंस है या उसकी वायबिलिटी क्या है, तो वहाँ से हम फिर इस प्रोसेस को रिव्यू करते हैं। और अगर हमारी बात जो है वो सही साबित हो जाए, जो हमने एक गैस किया था वो गैस सही हो जाए, तो फिर हम उसको रिपोर्ट कर देते हैं, फिर हम लोगों के साथ उसको शेयर करते हैं। और वो शेयरिंग किस बात की है, वो शेयरिंग इस बात की है कि हमने ये काम किया, ये हमारे इस पे जो एविडेंसेस थे वो बने, और उन एविडेंसेस को हम इस अंदाज के अंदर देख रहे हैं। अब हमारे पास एजुकेशनल रिसर्च जो है, अगर हम एजुकेशनल रिसर्च पे बात करें स्पेसिफिकली, तो इसके अंदर भी वही सारे के सारे स्टेप्स हैं, जो स्टेप्स जो हैं वो हमारे बाकी रिसर्चेज के अंदर आते हैं। इसमें भी हम उसी तरह से जैसे हम बाकी तमाम रिसर्चेज हैं कि हम प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करेंगे, फिर उससे रिलेटेड हम फैक्ट्स को इकट्ठा करेंगे, और फिर उन फैक्ट्स को हम एनालाइज करेंगे, और उसके बाद हम फिर उसको रिपोर्ट करेंगे। तो ये वही सारे स्टेप्स हैं जो सारे के सारे स्टेप हमारे साइंटिफिक मेथड में आते हैं। तो इसलिए हम कहते हैं कि अगर हम अपने किसी भी मसले के हल के लिए, अपने एजुकेशनल प्रॉब्लम्स के सलूशन के लिए, इफ़ वी गो फॉर द एप्लीकेशन ऑफ साइंटिफिक मेथड, तो फिर हमारा जो काम बनेगा हम कहेंगे कि दैट इज़ एजुकेशनल रिसर्च। इन तमाम पैरामीटर्स, तमाम बातें अगर हम रिसर्च की, एजुकेशनल रिसर्च के अंदर हम जब यूज़ करेंगे, तो हम कहेंगे कि ये हमारी एक्टिविटीज़ जो है ये एजुकेशनल रिसर्च बने। इसकी भी वही सारी खूबियाँ होंगी कि एजुकेशनल रिसर्च जो है इट शुड बी ए पर्पसफुल रिसर्च, और जो भी हमारा प्रॉब्लम होगा ये प्रॉब्लम किससे डील करेगा, जैसे मैंने आपसे पहले जिक्र किया कि हमारा जो भी एजुकेशन का प्रॉब्लम होगा वो हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, और वो कौन है, वो स्टूडेंट है, वो टीचर है, वो हमारे साथ काम करने वाले लोग हैं, वो हमारे मैनेजमेंट है, जिसको हम एजुकेशनल मैनेजमेंट के टर्म जिनके लिए हम यूज़ करते हैं, वो हमारी एजुकेशनल लीडरशिप है, वो हमारा करिकुला है, वो हमारे वेज ऑफ कम्युनिकेशन है विद अवर
स्टूडेंट्स, कैसे हम उनको इंटरेक्ट करते हैं, कैसे हम उनको इंगेज करते हैं, कैसे हम उनको अपने लेसन जो है वो डिलीवर करते हैं। तो ये सारे की सारी चीज़ें जो है वो हमारी साथ साथ चलती हैं। तो लेकिन एक चीज़ का हमें इसमें ज़रूर ख्याल रखना है, और वो ये रखना है कि ये काम जब हम करते हैं तो कुछ डिफ़िकल्टीज़ भी हमें पहले से अंदाज़ा होनी चाहिए। इसलिए कि अगर हमें रिसर्च करते हुए रिसर्च की डिफ़िकल्टीज़ का अंदाज़ नहीं है तो फिर हर लम्हे हमारी मोटिवेशन जो है वो गिर जाएगी, हम बहुत पीछे चले जाएंगे मोटिवेशन लेवल में, और हम हर दफ़ा ये फील करेंगे कि ये काम तो मेरा है ही नहीं, मैं तो कर ही नहीं सकता इतना मुश्किल काम। तो इसलिए कहते हैं कि हमें पहले से अंदाज़ा होना चाहिए, व्हेन वी आर इंटरेस्टेड टू कंडक्ट एजुकेशनल रिसर्च, तो हमें एक बात का अंदाज़ा है पहले से, हम जानते हैं कि सारे इंसान जो है बड़े कॉम्प्लेक्स हैं, कोई इंसान सादा इंसान नहीं है, हर इंसान बड़ा कॉम्प्लेक्स है। आमतौर पर आपने सुना होगा बहुत सारे लोगों को कि अगर आप उनसे कहें, कहते मैं तो गैर सियासी हूँ बिल्कुल ही, अब सबसे बड़ा सियासी बंदा वो है जो ये कहे मैं गैर सियासी हूँ, इसलिए को सबको चक्कर दिए जा रहा होता है। तो अब हमें ये देखना है कि हमारे सामने बैठे हुए जो लोग हैं, एज अ टीचर इफ वी आर फेसिंग सो मैनी पीपल, तो ऑल द पीपल आर वेरी कॉम्प्लेक्स, तो जब हमें उनके ऊपर तहकीक करनी है तो एज ए एजुकेशनल रिसर्चर हमें ये पता होना चाहिए कि उस तहकीक के अंदर कॉम्प्लेक्सिटीज भी होंगी, इसलिए कि हमें बातें उनसे पूछनी है, हमें बातें उनसे लेनी है, तो हमें इस बात का पहले से अंदाज़ा होना चाहिए। सोशल साइंसेस के साथ एक जो डायलमा है वो ये भी है कि हमारे जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो इंस्ट्रूमेंट्स हमारे यूजुअली बहुत उस तरह से वेल कैलिब्रेटेड नहीं होते जैसे साइंसेस में है, जैसे थर्मामीटर होता है दैट इज़ ए वेल कैलिब्रेटेड थिंग, तो हमारे पास उस तरह के इंस्ट्रूमेंट भी नहीं होते मेजर करने के, जैसे आपने वेट किसी का मेजर करना है, हाइट किसकी मेजर करनी है, तो दैट इज़ सो सिंपल कि आपने उसको मीटर के साथ खड़ा करके देख लिया कितना है, आपने उसको वेइंग मशीन के ऊपर खड़ा किया और वेट पता चल गया। अगर किसी की लर्निंग देखनी है आप तोली नहीं जा सकती। अब लर्निंग आप किस चीज़ से मेजर करेंगे, अब ये डिपेंड करेगा आपके इंस्ट्रूमेंट्स पे। तो आपके जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनके अंदर कुछ इन बिल्ट खामियाँ ज़रूर रह जाती हैं, तो इसलिए हमें एज ए एजुकेशनल रिसर्चर ये पता होना चाहिए कि यस वहाँ पे हमारे इंस्ट्रूमेंट्स के साथ कुछ मसाइल होते हैं। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये है कि एजुकेशनल रिसर्च का स्कोप कहाँ तक है। एक एजुकेशनल रिसर्चर का अपनी जो कैनवस है वो कहाँ तक है, ये ना हो कि वो काम करते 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 किसी के कैनवस के ऊपर जाके ब्रश लगा दे। तभी आपने देखा ये जितने लोग फाइन आर्ट्स के हैं वो हर किसी ने अपना कैनवस रखा होता है और उसके ऊपर काम कर रहा होता है, और खूबसूरत बात भी ये है कि अपने कैनवस पे काम कर रहा हो। लेकिन अगर बंदा काम करते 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 साथ वाले के बोर्ड पे जाके उसके कैनवस पे काम करना शुरू कर दे तो वो क्या करेगा, वो साथ वाले का काम भी खराब कर देगा और अपना काम छोड़ देगा। काम उसने कहीं और शुरू कर दिया, अपना उसका रह गया, और जहाँ शुरू कर दिया उसने वहाँ उसको ख़राब कर दिया। तो हमें ये एजुकेशनल रिसर्चर के तौर पे ये बात पूरी तरह पता होनी चाहिए कि हमारा स्कोप क्या है, हमारा पूरा वो कैनवस कौन सा है जिसके ऊपर हमें ये सारा प्ले करना है। तो कैनवस में तीन चीज़ों का हमें ख्याल रखना है। नंबर वन पे जो पहली चीज़ है वो है पीपल। मैंने पीछे सवाल उठाए थे, कुछ उन सवालों में से एक ये था कि हम किनके साथ रिसर्च करेंगे, किनके ऊपर रिसर्च करेंगे, कौन बनेंगे हमारे रिसर्च का हिस्सा। तो वो पहली चीज़ ये है कि हमें ये पता होना चाहिए कि एजुकेशनल रिसर्चर जो है उसके पीपल कौन हैं। मैंने कहा सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसके गिर्द पूरे का पूरा तालीमी निज़ाम घूमता है वो है लर्नर, और लर्नर के बाद जिसके ऊपर डिपेंड करता है ये सारे का सारा एजुकेशन सिस्टम, इसकी सक्सेस, इसकी खूबसूरती, वो है उस्ताद। तो ये दो हैं इस पूरे निज़ाम के दो बड़े पिलर, अगर इनमें से कोई एक भी हिल जाए तो ये पूरे का पूरा निज़ाम बैठ जाता है। तो ये दो बड़े इम्पॉर्टेंट हैं पीपल में। तीसरे हैं वो जो फैसिलिटेट कर रहे हैं इन दोनों को, और वो हमारे क्या हो सकते हैं, वो हमारे मैनेजर्स हो सकते हैं, हमारे एडमिनिस्ट्रेटर्स हो सकते हैं, वो हमारे लैब्स के अंदर हमें असिस्ट करने वाले सारे के सारे लोग हो सकते हैं, तो वो तीसरे हो गए। चौथे इसमें है वो पॉलिसी मेकर्स, वो जो पॉलिसीज बना के हमें दे रहे हैं, हमारे लिए करिकुलम डेवलप कर रहे हैं, उसकी इम्प्लीमेंटेशन पे बातें हो रही हैं, और
कैसे इस निज़ाम को आगे लेके चलना है, इसके अंदर कैसे हमने बेहतरियां लेके आनी है, वो सारे के सारे लोग भी हमारे साथ शामिल होते हैं, हमारी रिसर्च का हिस्सा बनते हैं। हम कहते हैं कि ये काम अगर हमें करना है एजुकेशन के अंदर, तो ये लोग हैं जो हमारे रिस्पॉन्डेंट बन सकते हैं, वो कम्युनिटी के वो लोग जो हमारे इन लोगों को फैसिलिटेट कर सकते हैं, मसलन बच्चे, बच्चों के पेरेंट्स जो किसी हमारे साथ इंट्रैक्शन में हैं फॉर टीचिंग लर्निंग। दूसरी बात है, हम रिसर्च कहाँ करें, हमारी लैब्स कहाँ पे हैं। तो मैंने आपको कहा कि चूँकि हमारा फील्ड सोशल साइंसेज में आता है, तो इंस्टीट्यूशन जहाँ पे भी टीचिंग लर्निंग हो रही है, जहाँ पे भी उस्ताद और शागिर्द मौजूद हैं, वो जगह मस्जिद हो, वो जगह मदरसा हो, वो प्राइमरी स्कूल हो, वो अर्ली चाइल्डहुड स्कूल हो, वो यूनिवर्सिटी हो, वो इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए लोग आपस में बैठ के सीख और सिखा रहे हों, तो वो तमाम जगहें हमारे स्कोप का हिस्सा हैं जहाँ हम अपनी रिसर्च को कर सकते हैं। तीसरी बात है कि हम करें किस चीज़ को हम स्टडी करें, हमारे कौन से प्रोसेसेस हैं। तो हमारे प्रोसेसेस बड़े सिंपल हैं, जिसको हम कहते हैं टीचिंग लर्निंग प्रोसेसेस। अब टीचिंग एक एंड पे हो रही होती है और लर्निंग दूसरे एंड पे हो रही होती है। अब ये जो उस्ताद और शागिर्द के दरमियान जो कम्युनिकेशन हो रही है, हमारा सारे का सारा डिसिप्लिन इसके ऊपर बेस करता है। जितनी अच्छी कम्युनिकेशन ये हो रही है, उतनी टीचिंग अच्छी हो रही है, उतनी ही लर्निंग अच्छी हो रही है। बहुत सारे टीचर्स ऐसे हमारी ज़िंदगी में आते हैं जिनके बारे में हम कहते हैं बस वो एक दफ़ा बता दें, ऐसे सारी क्लास समझ आती है, किसी को दूसरी दफ़ा पूछने नहीं पड़ रहा। और बहुत से टीचर्स को हम ऐसे भी मार करते हैं कि बहुत मेहनत से उनकी बात समझनी पड़ती है। इसका मतलब ये हुआ कि जितना ये हमारा कोऑर्डिनेशन अपने टीचर्स के साथ कंफर्टेबल होता है, जितनी इसके अंदर क्लैरिटी आती है, उतनी हमारी लर्निंग भी बेहतर होती जाती है। तो हमारा जो तीसरा स्कोप है वो ये कि हम ये जितने प्रोसेसेस इन्वॉल्व हैं टीचिंग और लर्निंग के लिए, हम उन तमाम को स्टडी करना जो है हमारा डिसिप्लिन है। तो ये तीन बातें हैं जिनको हमें बड़े क्लैरिटी के साथ जानने की ज़रूरत होती है, अदरवाइज क्या होगा, हम किसी और डिसिप्लिन में चले जाएंगे। मसलन बच्चा मैंने लिया अपने स्कूल का, स्कूल भी मैंने अपना ले लिया, स्टडी मैंने चाइल्ड लेबर करनी शुरू कर दी। अब चाइल्ड लेबर बड़ा ज़बरदस्त टॉपिक है, लेकिन चाइल्ड लेबर जो है, अगर सोशल वर्क का रिसर्चर उस पर काम करे, तो एजुकेशन के रिसर्चर से अच्छा काम कर सकता है। तो एजुकेशन हमारा डिसिप्लिन चूँकि ब्लेंडेड है, बहुत सारे लोग जो मुख्तलिफ जो हमारे अलाइड डिसिप्लिन थे, वहाँ से अपनी एक्सपर्टीज उन्होंने हमारे साथ पूल की, हमारे साथ शेयर की, तो जिससे क्या हुआ, साइकोलॉजी से एजुकेशनल साइकोलॉजी बन गई, मैनेजमेंट से एजुकेशनल मैनेजमेंट बन गई, लीडरशिप से एजुकेशन लीडरशिप बन गई, फिलोसफी से एजुकेशन फिलोसफी बन गई, सोशियोलॉजी से एजुकेशन सोशियोलॉजी बन गई। तो हमें अब इस बड़े बारीक फर्क को देख के आगे चलना है। अगर हमारा ये जो बारीक सा फर्क है हम क्रॉस कर गए बॉर्डर, तो हम एजुकेशन से निकल के साइकोलॉजी में चले जाएंगे, मैनेजमेंट में चले जाएंगे, किसी और के कैनवस पे जाके काम शुरू कर देंगे। तो इसलिए एजुकेशनल रिसर्चर के लिए ज़रूरी है वो तीनों आस्पेक्ट्स पे अपने पूरे के पूरे स्कोप्स को अंडरस्टैंड करें और फिर उससे आगे बढ़े। रिसर्च हमें करना है, तो जैसे स्टार्ट में हमने बातें की, तो रिसर्च के सामने हमारे अगर हम इसको क्लासिफाई करना चाहें तो दो तरह से हम मेनली कर सकते हैं। एक तो हम क्यों करना चाह रहे हैं रिसर्च, हमारा मकसद क्या है, हमारा पर्पस क्या है, उसको देख के साइंटिस्ट जो हैं रिसर्चर्स ने उसको मुख्तलिफ कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया है। दूसरा ये है कि रिसर्च को कैसे करना है, कैसे की बुनियाद पे भी ग्रुपिंग की गई, क्लासिफिकेशन की गई। तो इसलिए हम कहते हैं कि रिसर्च को हम दो तरह से क्लासिफाई करते हैं, वन इज रिसर्च बाय पर्पस एंड सेकंड वन इज रिसर्च बाय मेथड। तो आज हम ब्रीफली थोड़ा सा मेथड्स में आपके साथ करता हूँ, चूँकि आई थिंक टाइम भी तकरीबन होने वाला है और एक सेशन में चूँकि ये लंबा काम है, लेकिन थोड़ा सा ये पता हो कि अगर हमें पर्पस के हिसाब से देखना है तो फिर हम पांच तरह से रिसर्च कर सकते हैं। हमारी रिसर्च बेसिक नेचर की भी हो सकती है, जहां हम नई चीज़ें डिज़ाइन कर रहे होते हैं, जहां हम रियलिटीज को कंस्ट्रक्ट कर रहे होते हैं, या हमारी रिसर्च अप्लाइड भी हो सकती है, जो किसी ने किया है हम उसको अप्लाई करके देख सकते हैं। मसलन
हार्वर्ड गार्डनर ने एक थीरी बयान की और उसने एक थीरी डिवेल्प कर दी, तो उसकी बेसिक रिसर्च थी। हार्वर्ड गार्डनर की वो वाली थीरी जो थी वो पाकिस्तानी कल्चर के अंदर, पाकिस्तानी क्लासरूम के अंदर किसी एक रिसर्चर ने उसको इम्प्लीमेंट करके देख लिया, अप्लाई करके देख लिया, ये अप्लाइड रिसर्च के खाते में आ जाए। सिमिलरली एवेल्यूएशन करनी, ये भी हमारी एक रिसर्च है। एक हमने काम किया, एक हमने प्रोग्राम लॉन्च किया, अब ये देखना है ये प्रोग्राम सक्सेसफुल हुआ कि नहीं। फॉर एग्जाम्पल हमने एक मास्टर्स या बीएस इन सेकेंडरी एजुकेशन शुरू किया, वो 4 साल 6 साल 10 साल 20 साल चला, अब हम इसको रिविजिट करें कि हमारा प्रोग्राम कितना सक्सेसफुल रहा। हमारे जो ऑब्जेक्टिव्स हमने तय किए थे कि हमारे ग्रेजुएट्स के अंदर ये चीज़ें पैदा हो जाएंगी और वो यहाँ यहाँ जा के परफॉर्म कर सकेंगे, कैसे करें, इसके ऊपर जो रिसर्च का डिज़ाइन होती है उसे हम कहते हैं वैल्यूएशन रिसर्च। R&D बड़ा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है ये तमाम रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का, कि साथ साथ लोग रिसर्च भी कर रहे हैं, साथ साथ लोग डिवेल्प भी कर रहे हैं। ये आज के जो गैजेट्स हम देखते हैं हमारे क्लासरूम के अंदर, ये सारे R&D के शाहकार हैं। कि कहाँ ब्लैक बोर्ड होता था, तख्ता स्याह जिसको कहते थे, और लिखने के लिए चाक होते थे, कैसे फिर वहाँ से लोग ट्रांसफॉर्म हुए, वाइट बोर्ड्स पे आ गए और चाक की बजाय मार्कर्स आ गए, फिर वहाँ से आगे ट्रांसपेरेंसीज पे चले गए और चलते चलते आज के ज़बरदस्त किस्म के इंटरेक्टिव मोड्स के ऊपर चले गए। तो ये क्या है सारे, ये R&D के शाहकार है। कि वक्त के साथ साथ जो हमारी एवियर्स थी, लोग उनको देखते गए, उनको स्टडी करते गए, वहाँ से प्रॉब्लम्स ड्रा करते गए और उनको मज़ीद इम्प्रूव करते चले गए। तो इस पे करते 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 अब क्या हो रहा है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट साथ साथ चलती जा रही है। तो नतीजतन हमारी जो क्लासरूम है वो ज़्यादा लाइवली होते जा रहे हैं, हमारी क्लासरूम इंट्रैक्शन ज़्यादा इफेक्टिव होते जा रहे हैं, हमारी टीचिंग ज़्यादा मौसर होती जा रही है, हमारी लर्निंग ज़्यादा बेहतर होती चली जा रही है। एक रिसर्च जिसे हम कहते हैं एक्शन रिसर्च। तमाम एजुकेशन के हमारे जितने भी डिसिप्लिन हैं वहाँ पे हम रिसर्च का सब्जेक्ट या कोर्स हम देते हैं, वो इसलिए भी ऑफर करते हैं कि हर टीचर बनने वाला जो बंदा है उसको ये अंदाज़ा हो, उसको ये पता हो कि जिस क्लास के अंदर काम कर रहा है अगर वहाँ प्रॉब्लम आ जाए तो उस प्रॉब्लम को कैसे एड्रेस करना है। तो वो जो एड्रेस करने की एक पूरे के पूरा मैकेनिज्म है उसे हम कहते हैं कि हमारी एक्शन रिसर्च है। अगर हम मेथड्स के एतबार से बातें करें तो मेथड्स के एतबार से हम देखें तो रिसर्चर्स ने दो तरह से इनको एड्रेस किया है कि कुछ हमारी जो मेथडोलॉजी है वो क्वांटिटेटिव नेचर की है और कुछ हमारी क्वालिटेटिव की है। कहीं हम नंबर्स पे बातें करते हैं और कहीं हम करेक्टरिस्टिक्स पे बातें करते हैं। तो दो तरह से हम जनरली देखते हैं, या हमारी अप्रोचेस जो है वो क्वांटिटेटिव हो सकती हैं किसी भी मसले के एड्रेस करने के लिए, या फिर वो क्वालिटेटिव हो सकती हैं। इनके ऊपर बुक्स डिटेल्स बेशुमार किस्म की लोगों ने लिखी हैं, लेकिन अगर हम इसको एक आई व्यू पे देखें तो पांच तरह से क्वांटिटेटिव रिसर्च जो है उसको क्लासिफाई किया गया है, जिसमें डिस्क्रिप्टिव रिसर्च भी होती है और रिलेशनल भी है, काजल कंपैरेटिव भी है, एक्सपेरिमेंटल भी है और सिंगल सब्जेक्ट रिसर्च भी होती है। तो ये पांच तरह से जो अप्रोचेस हैं अगर कोई ये अडॉप्ट करता है तो हम कहते हैं ये जिस चीज़ को यूज़ कर रहे हैं वो क्वांटिटेटिव मेथड्स है और नेचर ऑफ रिसर्च इनकी जो है वो क्वांटिटेटिव है। इसी तरह से क्वालिटेटिव जो है अगर अप्रोच हम दूसरी तरफ से लें, यानी इसमें दो बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। शुरू में एक मैंने आपसे बात की थी जहाँ बातें हुई थी एक्सप्लोरेशन की और डिस्क्रिप्शन की। तो अगर हमें रियलिटीज को एक्सप्लोर करना है तो हमारे मेथड्स हम यूज करते हैं और वहाँ हमारी अप्रोचेज हैं वो क्वालिटेटिव हम यूज करते हैं। लेकिन अगर हमें सिचुएशंस को डिस्क्राइब करना है, फिनोमिनास को डिस्क्राइब करना है, तो फिर हमें जो अप्रोचेज लेना पड़ती हैं वो क्वांटिटेटिव होती है। और अगर हम क्वालिटेटिव लेंगे तो क्वालिटेटिव के अंदर जो बेसिक डिजाइन बन सकते हैं वो नैरेटिव भी हो सकते हैं, वो एथनोग्राफी की सूरत में भी सामने आ सकते हैं, वो हमारी ग्राउंडेड थ्योरी की जो मेथड्स हैं वो हम यूज़ कर सकते हैं, हिस्टोरिकल हैं, फिनोमिनोलॉजी जो है इसको हम यूज़ कर सकते हैं, या फिर हम एज ए टीचर बहुत सारी केस स्टडीज जो हैं हम उनके भी जा सकते हैं। तो ये डिपेंड करेगा कि हम रिसर्च कैसे करें, हमारे प्रॉब्लम्स क्या हैं, प्रॉब्लम की नेचर क्या है और हम उस अपने प्रॉब्लम को एड्रेस कैसे करना चाहते हैं। जैसे हम एड्रेस करना चाह रहे हैं फिर उसी अंदाज में हम कोई उसका जो वे है वो तलाश करते हैं कि हमें मंजिल पे जाने के लिए क-
कौन सा ट्रैक चाहिए होगा, क्वालिटेटिव ट्रैक पे जाने की जरूरत है हमें या फिर हमें क्वांटिटेटिव ट्रैक पे जाने की जरूरत है। अगर क्वालिटेटिव भी देख लें तो एक्चुअली क्वालिटेटिव में काम बड़ा डिफरेंट होता है, और वो डिफरेंट काम क्या होता है कि हम रियलिटी को देखते हैं लोगों की नज़र से। मतलब अगर आप किसी विजुअल को जरा देख लें तो इसके कई मीनिंग्स हो सकते हैं। वन मीनिंग इज गिवन इन दिस विजुअल, यानी कमांड क्या है, यूज माउस टू ओपन विंडो। और अगर आप जैसा पढ़ा लिखा बंदा और जो बड़ा लिटरेट है और जानता है आईटी को, ही नोज कि इस माउस से मुराद क्या है और विंडो कौन सी है। और लेकिन अगर ये जो बाबा जी नज़र आ रहे हैं इसमें इन तरह का होगा, तो वो पहले माउस तलाश करेगा, कहीं से वो पकड़ के ला के विंडो इसे ओपन करने की कोशिश करेगा। इसके मतलब ये हुआ कि जो क्वालिटेटिव रिसर्च है इसमें हमें कॉन्टेक्स्ट को जानना बड़ा ज़रूरी है कि ये बात किस कॉन्टेक्स्ट में हो रही है। अब दो आपके सामने चीज़ें हैं, दो काम हो रहे हैं, तो जब तक कॉन्टेक्स्ट का नहीं आपको पता तब तक आप उस रियलिटी को आगे इंटरप्रेट नहीं कर सकते। तो क्वालिटेटिव रिसर्च की ये एक सेंसिटिविटी है कि रिसर्चर को उस कॉन्टेक्स्ट को समझना बड़ा ज़रूरी है जिस कॉन्टेक्स्ट के अंदर लोग परफॉर्म कर रहे हैं, ताकि उन तमाम कॉन्टेक्स्ट को सामने रखते हुए वो चीज़ों को इंटरप्रेट करें। मसलन मैं एक आपको एग्जांपल दूं, दो लोग हैं किसी एक क्लास में नाकाम हो गए, दो फेल हो गए। अब हम क्या कहते हैं क्वांटिटेटिव अप्रोच में, क्या है फेल मींस फेल, दोनों फेल हो गए। लेकिन अगर हम क्वालिटेटिवली देखें, कॉन्टेक्स्ट को देखना पड़ेगा, एक वो फेल हुआ जो घर का वाहिद कफील भी था, पैसे भी कमा के लाता था, मजदूरी भी करता था, अपनी फैमिली वालदैन और बहन भाई सबको सपोर्ट कर रहा था, वो फेल हुआ है। और एक वो फेल हुआ है जिसके पास दुनिया की हर लग्जरी मौजूद, हर चीज़ मौजूद, कोई एक्स्ट्रा काम नहीं, कोई एक्स्ट्रा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, कोई उसके ऊपर बर्डन नहीं। तो क्वालिटेटिवली हम जब देखेंगे इनको तो दोनों को फेल होने में बड़ा फ़र्क है। क्वांटिटेटिवली देखेंगे तो दोनों ने एक ही काम किया, दोनों ने नंबर जो थे 30 लिए, लेने 33 थे, दोनों फेल हो गए। लेकिन क्वालिटेटिवली अगर आप देखेंगे तो कितना फ़र्क पड़ता है दोनों के कॉन्टेक्स्ट को जब आप समझेंगे, तो फिर आपको फील होगा कि ज्यादती किसने की है। ज्यादती उसने की थी जिसके पास दुनिया की हर नेमत मौजूद थी, उसके ऊपर कोई बर्डन कोई प्रेशर नथिंग, उसने नहीं पढ़ा। जब दूसरे को आप देखते हैं तो आपका जो एक वर्ड आई व्यू है वो चेंज हो जाता है। तो क्वालिटेटिव रिसर्च की ये खूबी ये है कि यहाँ आपको कॉन्टेक्स्ट के अंदर गोताजन होना पड़ता है, कॉन्टेक्स्ट को समझना पड़ता है पूरी तरह, और फिर उस कॉन्टेक्स्ट की बेस पे लोगों की बातों को इंटरप्रेट करना पड़ता है कि लोग क्या कह रहे हैं, लोगों के एक्शंस को इंटरप्रेट करना पड़ता है उस कॉन्टेक्स्ट में। लेकिन इसी के साथ अगर आप दूसरी साइड पे चले जाएं क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव पे, तो क्वांटिटेटिव में आपको कॉन्टेक्स्ट समझने की नहीं जरूरत होती, आप फिगर्स देख लेते हैं, फिगर्स के साथ प्ले करते हैं, फिगर्स को आगे रिपोर्ट कर देते हैं। तो ये फ़र्क है दोनों मेथडोलॉजीज के अंदर। अब एक नई चीज़ आ गई कि भाई हम दोनों मेथडोलॉजीज की जो गैप्स हैं, दोनों की जो लिमिटेशंस हैं, क्वांटिटेटिव की भी और क्वालिटेटिव की, कैसे हम इनको ब्रिज कर लें। तो वहाँ पे एक जो मेथड हमारे सामने आया उसको कहते हैं मिक्स्ड मेथड। मिक्स्ड मेथड क्या है कि हम कहीं पे तो हमारी अप्रोच जो है वो एक्सप्लोरेटरी होती है, और कहीं पे हमारी अप्रोच जो एक्सप्लेनेटरी होती है। तो हम एक ही प्रॉब्लम को एड्रेस करते हैं, किसी ऐसा एक आस्पेक्ट पे हम उसकी एक्सप्लोरेशन करते हैं, और किसी दूसरे आस्पेक्ट पर जाके हम उसकी एक्सप्लेनेशन कर रहे होते हैं। तो हम दोनों में से जो बेस्ट सूटेड हमारे पास जो मेथोडोलॉजी और टेक्निक्स होती हैं, हम उन दोनों को मर्ज करते हैं। समटाइम्स हम एक सीक्वेंस के अंदर उनको यूज कर रहे होते हैं, समटाइम्स हम उनको पैरेलल लेके जाके फिर उनको हम इंटीग्रेशन कर रहे होते हैं। तो ये हमारे पास मुख्तलिफ जो मेथड्स हैं काम को करने के। तो आज हमारी जो डिस्कशन थी ये बड़ी तीन सवालों पे थी कि रिसर्च क्या होती है, और रिसर्च हम क्यों करते हैं, और तीसरी बात कि हम रिसर्च कैसे करते हैं। तो इसमें अगर आप देखें तो मैंने आपसे कहा था कि हम इंडक्टिव और डिडक्टिव दो तरह की रीजनिंग जो है उसको देख रहे होते हैं।
तो डिडक्टिव जब हम अप्रोच लेते हैं तो इसमें क्या है, थ्योरी पहले से, फिर हम उस पर हाइपोथेसिस, फिर ऑब्जर्वेशन और फिर उसकी कंफर्मेशन। यानी यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, टू टेस्ट द फैक्ट्स, टू टेस्ट द थ्योरी। और दूसरा हमारे पास अप्रोच क्या है, वो इंडक्टिव थिंकिंग है। इंडक्टिव थिंकिंग क्वालिटेटिव अप्रोच बेस कर रही होती है, वहाँ पे हम थ्योरी डिवेलप करते हैं, जिसको हम बेसिक रिसर्च का नाम हम दे रहे थे कि हम ऑब्जर्वेशन करते हैं, फिर वहाँ से हम पैटर्न्स ड्रॉ करते हैं और उसकी बेस पे हम हाइपोथेसिस बनाते हैं, और वहाँ से उन हाइपोथेसिस की टेस्टिफिकेशन के बाद फिर हमारी थ्योरी जो है वो जनरेट होती है। तो ये दो क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव जो अभी हमने दो बातें डिस्कस की, तो ये क्या है कि अगर हम क्वांटिटेटिव अप्रोचेस लेते हैं तो गोया हम डिडक्टिव थिंकिंग को लेके चल रहे हैं, और अगर हम क्वालिटेटिव को लेके अप्लाई करते हैं तो फिर हम किसको लेके चल रहे हैं, हम इंडक्टिव थिंकिंग को लेके चल रहे हैं। तो थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस, मेरी तरफ से इतना कुछ ही। अगर कोई क्वेश्चंस हैं तो हम अभी उन्हें देख लेते हैं। थैंक यू वेरी मच सर। यस मैम, थैंक यू सो मच डॉक्टर, आपकी ये प्रेजेंटेशन डेफिनेटली स्टूडेंट्स के लिए और फैकल्टी के लिए आइंदा रिसर्च को समझने और रिसर्च को ऑप्ट करने के लिए हेल्पफुल होगी। मैं रियली ग्रेटफुल हूँ कि आपने टाइम शेयर किया और हमारे स्टूडेंट्स और फैकल्टी के साथ अपनी रिसर्च एक्सपर्टीज शेयर की। स्टूडेंट आप डॉक्टर के पास आई डोंट नो कितना टाइम है, लेकिन आप की क्वेश्चन जरूर पूछें ताकि एक थोड़ा सा हमें ये भी शेयर हो जाएगा कि कितनी आपने होल हार्टेडली इस कन्वर्सेशन को सुना। तो प्लीज़ इतना आप जरा इसको कर लें, फैसिलिटेट कर दें स्टूडेंट्स के क्वेश्चन से। इसमें डॉक्टर साहब कुछ क्वेश्चंस चैट में हैं, मैं जल्दी से जरा इनको एड्रेस कर लूं। यस सर, मुझे एक क्वेश्चन किसने ये कहा कि जी ये बताएं कि यूनिवर्सिटी में लोग ड्रॉप क्यों होते हैं दूसरे सेमेस्टर में और तीसरे सेमेस्टर में। अब एक तो मेरी ऑब्जर्वेशन है और एक ये आपके लिए प्रॉब्लम है कि इसको एक्सप्लोर किया जाए कि दाखला लिया इतनी मुश्किल से, पैसे भी दे दिए सारा कुछ, और ये भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है समझने के लिए कि यूनिवर्सिटी में आम लोग नहीं आते। यानी अगर आप इस पैरामीड को देखें जो यूं जा रही है, तो यूनिवर्सिटी में जाने वाले वो बड़ा थोड़ा प्रोपोर्शन है लोगों का जो वहाँ तक पहुँचते हैं। तो वहाँ जाके फिर क्यों ड्रॉप हो जाते हैं, तो सही इसका जवाब तो मिलेगा आपको रिसर्च के बाद। टेक इट एज ए रिसर्च प्रॉब्लम और इसके ऊपर आप अच्छे से इंस्ट्रूमेंट डिवेल्प करें, और मैं आपको क्लू दे सकता हूँ कि बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं जिनको आप बेस बना सकते हैं। उनके पर्सनल प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं, सोशल प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं, इंस्टीट्यूशनल प्रॉब्लम भी हो सकते हैं, फैमिली प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं, इकोनॉमिक और फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं। तो ये मल्टीपल किस्म के प्रॉब्लम्स हैं जिनको आप बेस बनाते हुए इसके ऊपर स्टडी कर सकते हैं। ज़बरदस्त स्टडी होगी अगर आप क्वालिटेटिव अप्रोच पे जाएंगे कि जो लोग ड्रॉप हो गए उनसे पूछें क्यों ड्रॉप हुए, तो ये आपकी स्टडी और ज़बरदस्त बन जाएगी। अदरवाइज जो ड्रॉप नहीं हुए उनसे पूछेंगे कि लोग क्यों ड्रॉप होते हैं, तो ये और बातें होंगी। तो ज़बरदस्त काम क्या बनेगा कि आप आइडेंटिफाई करेंगे जो लोग ड्रॉप हुए, उन ड्रॉप को इंटरव्यू करें, उनसे पूछें उनकी ज़ुबानी, लिसन देयर वॉइसेस कि वो क्या कहते हैं कि हम क्यों ड्रॉप हुए। तो ये एक अच्छा आपका रिसर्च प्रॉब्लम जो है वो बनेगा, और इसके ऊपर अच्छी आपकी एक तहकीक जो बेस कर सकती है। फिर ये कहा कि इट्स बेसिक रीजन लैक ऑफ इम्प्लीमेंटेशन एंड नो सिस्टमैटिक मॉनिटरिंग सिस्टम ऑफ एजुकेशन डिपार्टमेंट। ये भी एक रिसर्च प्रॉब्लम है कि इस वक्त के जो मॉनिटरिंग सिस्टम्स हैं उनकी इफेक्टिवनेस कैसे देखी जा सकती है। परसेप्शन हो सकती है कि ये इस वक्त की इफेक्टिव नहीं है, लेकिन सही जवाब जैसे भी हमने कहा कि डिसीजन मेकिंग ये भी एक डिसीजन है, ये कहना कि ये सिस्टम फेल हो गया है, तो रिसर्चर कब कहेगा फेल हो गया, जब उसकी बेस पे बहुत सारा डाटा उसके पास होगा, एविडेंस होगी। तो मॉनिटरिंग सिस्टम देखें जो इस वक्त के चल रहे हैं उनकी इफेक्टिवनेस को स्टडी करना चाहिए, होनी चाहिए, इसलिए
कि अब तक बहुत ज़्यादा मॉनिटरिंग के हवाले से एक्सपेरिमेंटेशन एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर हो चुकी है। स्कूल्स के अंदर मल्टीपल किस्म के जो मॉनिटरिंग सिस्टम थे वो आए, अब भी चल रहे हैं, और नॉन एजुकेशनल एक्सपर्ट वो भी लोग इस वक्त मॉनिटरिंग कर रहे हैं, पढ़े लिखे लोगों की जिन्हें तालीम देनी है उन सब की, तो उसको भी देखा जा सकता है। ये भी एक आपका अच्छा प्रॉब्लम बनेगा। चलिए, एक सवाल ये है कि सो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू इम्प्रूव एंड डिवेलप कॉम्पिटेंस अमंग टीचर्स एंड जीरो टॉलरेंस टू अवर एडमिनिस्ट्रेशन रिगार्डिंग टू एनहांस आर बूस्ट अप द आवर एजुकेशन सिस्टम। मुश्किल तो हो सकती है, लेकिन अगर हम इसको साउंड ग्राउंड्स के ऊपर बात करें और एविडेंसेस के ऊपर बात करें और वो बात कहीं रखें, तो जहाँ तक इम्प्लीमेंटेशन है, इम्प्लीमेंटेशन जो है वो बेस करती है हमारी पॉलिटिकल विल के ऊपर भी। और अगर हमारी पॉलिटिकल विल एज विद इन द इंस्टीट्यूट बदलेगी तो हालात बदल जाएंगे, और इस तरह से प्रोविंस के अंदर आएगी, डिपार्टमेंट के अंदर आएगी, डिस्ट्रिक्ट के लेवल पर जाएगी, यूनिवर्सिटी के लेवल तक पहुँचेंगे। तो ये जहाँ जहाँ पे पॉलिटिकल विल है वहाँ वहाँ पे आपकी जो रिसर्च है लोग उससे मुस्तफीद हो सकते हैं। लेकिन अगर आपकी रिसर्च जो है उसके ऊपर जनरलाइजेबिलिटी उसके अंडर क्वेश्चन होगी कि आपने रिसर्च तो की 30 लोगों पे और जनरलाइजेशन कर दी पूरे पंजाब के ऊपर, तो यहाँ पे फिर लोग इम्प्लीमेंट करते हुए भी डरेंगे कि कहीं गलती ना कर बैठें। तो जितनी खूबसूरत आपकी रिसर्च और जितने पैरामीटर्स आप उसमें फॉलो करेंगे, यकीनन क्या होगा कि वो रिसर्च आपकी उतनी ही ज़्यादा इम्प्लीमेंटेबल होगी और वो स्टेक होल्डर्स को उतनी अट्रैक्ट करेगी और पॉलिटिकल विल भी उतनी ही बनेगी। अब एक ये भी क्वेश्चन हमने शुरू में जब किया था कि रिसर्च तो हम करते हैं, लोगों को कैसे पता चले कि हमने रिसर्च की है, तो वो ऐसे ही है जैसे आजकल आप देखते हैं ये जो अखबारें जहाँ खोलते हैं लिखा होता है मिशिगन यूनिवर्सिटी में एक रिसर्च हुई और उन्होंने कहा कि जो लोग लहसुन खाते हैं उनका वजन कम हो जाता है। अब रिसर्च हुई मिशिगन में, पढ़ रहे हैं हम अखबारें जहाँ, बैठे हुए हैं रहीमयार हाँ के गांव में, इसका मतलब ये हुआ कि उसने रिसर्च की, शोर मचा दिया पूरी दुनिया में, उसने इंटरव्यू दिया, ब्लॉग्स पे लिखा, शेयर की फाइंडिंग्स अपनी, तो वो चलते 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 अंग्रेजी में लिखा हुआ हमारे किसी साफी के हाथ लगा, उसने उसकी उर्दू की और ये देखा कि हमारे यहाँ लोग जो हैं वो वेट कॉन्शियस हैं, तो उसने वहाँ पर एक चुटकुला सा बना के नुस्खा दे दिया कि जनाब लहसुन खाया करें। तो सिमिलरली हम भी जब एजुकेशनल रिसर्च करें तो हम उसको पब्लिश करें, कॉन्फ्रेंसेस, सेमिनार्स, अखबार, आजकल के सोशल मीडिया, तो अपनी फाइंडिंग्स को हम खूबसूरत अंदाज में फ्रेम करें और लोगों के साथ शेयर करें, तो वो आपकी की हुई बात ज़ाया नहीं जाती, वो कहीं ना कहीं किसी के काम में पड़ेगी, कहीं दिमाग प्रोसेस करके उसको इम्प्लीमेंट कर देगा। एक क्वेश्चन है बेसिक रिसर्च पे, इस पे लोग नहीं करते काम, ऑफ कोर्स इसलिए भी कि जब आप बेसिक रिसर्च पे काम करेंगे तो इसके लिए आपको टाइम ज़्यादा दरकार होता है, और स्टूडेंट जो इस पे नहीं काम करते उनके पास लिमिटेड टाइम होता है कि उन्हें एक लिमिटेड टाइम के अंदर अपना सीखना होता है। हमारे यहाँ जो थीसिस की रिसर्च है ये एक ट्रेनिंग कर रहा होता है सारी रिसर्च, और एक ट्रेंड की सुपरविजन में कर रहा होता है, तो यहाँ ज़्यादा फोकस जो सुपरवाइज़र का है वो इस बात पे है कि अपने सुपरवाइजर को ये सिखा दिया जाए कि रिसर्च कैसे करनी है। तो अगर उसको वो बहुत बेसिक रिसर्च के अंदर लगा देंगे तो वो तो डिग्री नहीं मुकम्मल होगी, वो तो पहला आखिरी सुपरवाइजर होगा जो काम करेगा उनके साथ, वो कहेंगे इनका लंबा काम होता है ख़त्म ही नहीं होता। तो इसलिए जिन्होंने कर ली, सीख ली, जो प्रैक्टिशनर्स बन गए, प्रोफेशनल्स बन गए, यकीनन उनको करना चाहिए। लेकिन वो आपने लिखा नहीं करते, तो मैंने शुरू में एक बात की थी कि हम में से बहुत सारे लोग हम रिसर्चर बाय नीड हैं, नॉट बाय पैशन। हमारी ज़रूरत है यूनिवर्सिटियों में रिसर्च करना आगे बढ़ने के लिए, तो हम उतनी सी करते हैं फिर जिससे आगे निकल जाएं, तो पैशन नहीं है। पैशन ये होगा कि फिर आप सोचेंगे कि मेरे इर्द गिर्द, मेरे वेयर अबाउट्स में कौन सा रिसर्च प्रॉब्लम है जिसको मुझे करने की ज़रूरत है, और उसके लिए फिर एक सवाल मैंने शुरू में किया था कि पैसे कौन देगा। तो जहाँ पे ये बातें होती हैं बेसिक रिसर्च की, तो वहाँ पे जो हमारी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, गवर्नमेंट्स होती हैं,
वो अपने प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करवाती हैं और वो उसके ऊपर काम करवाती हैं, फिर फंडिंग सारी वो करती हैं। इसलिए रिसर्च फ्री में भी नहीं होती, जब बहुत सारी आपको ट्रैवलिंग इन्वॉल्व है, बहुत सारी कास्ट उसमें इन्वॉल्व है, तो कहीं ना कहीं से कास्ट कोई ना कोई तो बियर करेगा ना। तो इंडिविजुअल रिसर्चर तो सारे काम छोड़ छाड़ के अगर रिसर्च करेगा तो पैसे नहीं खर्च कर सकता, तो इसलिए ये भी एक उसमें होता है कि लंबा काम है और उसके ऊपर बहुत पैसा लगता है। मसले का हल मैंने बता ही दिया आपको कि जो लोग सीख लें रिसर्च करना, वो फिर एवेन्यूज तलाश करें कि हमें कहाँ से फंडिंग मिल सकती है। फंडिंग आपको पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन है, हायर एजुकेशन कमीशन इस्लामाबाद है, यूनिवर्सिटीज़ हैं, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हैं, यूनिसेफ है, यूनेस्को है, तो इस तरह की जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ आपको फंडिंग मिल सकती है। वो मिलेगी क्या, क्या आप एक शानदार किस्म का प्रपोजल लिखेंगे जो नीड ऑफ दी आर हो, उस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करेंगे, उस फंडिंग एजेंसी का डोमेन या उसका देखेंगे, उनका अपना जो खास उनका कैनवस है काम करने का, तो उनके साथ शेयर करेंगे। अगर आपका प्रॉब्लम उनको पसंद आ गया तो यकीनन फिर आपके साथ वो नेगोशिएट कर लेंगे और फिर ये आपका मसला हल हो सकेगा। अच्छा जी, एक बड़ा दिलचस्प है और वो क्वेश्चन ने कहा कि जो अच्छे टॉपिक्स को तो टीचर भी पसंद नहीं करते। इसमें कमाल की चीज ये है कि टॉपिक हमेशा रिसर्चर को खुद लेना चाहिए, टीचर का बनाया हुआ टॉपिक नहीं लेना चाहिए, इसलिए वो सारी जिंदगी टीचर का ही रहता है। तो आप खुद से अपना टॉपिक लें और अपना टॉपिक लेके उसके ऊपर काम करें। सुपरवाइजर को या टीचर को कब नहीं पसंद आता कि जब टॉपिक भी आप अपनी मर्जी का ले लेते हैं, फिर चाहते हैं सारा काम भी सुपरवाइजर करके दे, तो फिर वो कहता है भाई ये मेरे से ना करवाओ दो काम। तो इसलिए आप टॉपिक लें, जानदार लें, कोई नई चीज करके लाएं, तो यकीनन हर सुपरवाइजर उसे पसंद करता है कि उसका स्टूडेंट कोई नया काम करे। तो वैसे अब हमारी ऑब्जर्वेशन तो ये है कि स्टूडेंट वैसे ही कोशिश करते हैं कि बहुत अपने आप को ना फटीक में डाल लें, ईजी काम ईजी गो फार्मूले पे ज़्यादा वो करते हैं, लेकिन इसमें नहीं है। हमेशा वर्थ उसी काम की है। आपका जो थीसिस, स्पेशली स्टूडेंट थीसिस है, इसके बारे में मेरा ये बिलीफ है कि इट इज़ अ की ऑफ सक्सेस। आप सिर्फ एक थीसिस जानदार कर लें तो ये आपकी ज़िंदगी का स्टाइल बदल देता है। आप फिर रहे होते हैं बेरोज़गार, या आपको उठा गए किसी यूनिवर्सिटी में, किसी कॉलेज में, या आपको ग्रेड 17, 18, 19 की जॉब दिलवा देता है। एक थीसिस अगर आपने सही दिल लगा के पूरी दयानतदारी और मेहनत से किया हुआ हो, तो इसलिए आगे बढ़ें और इस पे काम करेंगे तो इंशाल्लाह ज़बरदस्त काम हो जाएगा। एक्शन रिसर्च, जाहिर एक्शन रिसर्च टीचर ने करनी है, उसके अपने ज़ाती प्रॉब्लम जो वो फेस करता है क्लास में उसने उसको एड्रेस करना है। तो वो जितनी तेज़ी से वो करेगा वो मुकम्मल हो जाएगी, जितना स्लो करेगा उतना आहिस्ता होगा। उसकी जनरलाइजेबिलिटी भी उसकी अपनी क्लास के अंदर ही है, तो इसलिए उसके लिए इम्प्लीमेंटेशन का भी उसे कोई मसला नहीं होता। तो हम इसलिए सिखाते हैं फ्यूचर टीचर्स को रिसर्च करने के अदब अदाब और ढंग, ताकि मसला आए वो फौरन उसे एड्रेस करे, उससे नतीजा निकले और उसको अप्लाई कर ले। नतीजा सही नहीं आया फिर उसको ले, फिर उस पर काम करे, फिर अप्लाई कर ले। तो इसलिए एक्शन रिसर्च उस पर डिपेंड करेगी। अच्छा, ये क्वेश्चन है, ये बड़ा प्रॉब्लम भी है और वैलिड प्रॉब्लम है। क्वेश्चनर जो है वो लोग फिल नहीं करते, और ये भी एक बड़ा अच्छा सवाल है कि जो मुझे पता है कि दयानतदारी से फिल नहीं किया गया, वो मैं इस्तेमाल कर लूँ उसे। इसके बारे में एक चीज़ तो कंफर्म रखें कि रिसर्चर हमेशा अपने रिस्पॉन्डेंट को आनेस्ट समझेगा। अगर उसकी आनेस्टी पर क्वेश्चन करेगा तो फिर तो उसका डाटा सारे का सारे नाकाबिल इस्तेमाल है। हाँ, दो बातें और इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट है। पहली कि आपने जो इंस्ट्रूमेंट बनाया है वो इंस्ट्रूमेंट कितना ऑर्गेनाइज्ड और कितना रीडेबल
और कितना गुड लुकिंग और कितना जानदार और शानदार है, तो वो एक चीज तो इस पर डिपेंड करेगा। और दूसरा ये है कि जिससे आप फिल करवाने जा रहे हैं, आपने उसको क्या बताया है कि आपकी रिसर्च क्या है, कि जिससे उसकी मोटिवेशन इतनी बढ़ जाए कि वो ये समझे कि मेरा ये अखलाकी फ़र्ज है कि मैं सही बात इनको बताऊं। हमारे यहाँ क्या होता है कि हमारे इंस्ट्रूमेंट्स भी गुड लुकिंग नहीं होते, वेल ऑर्गेनाइज नहीं होते और कंसाइज और उस तरह से नहीं होते कि वो सही बात रिफ्लेक्ट कर सकें। हम पूछ कुछ रहे होते हैं, लिखा कुछ और होता है, चाह हम कुछ और होते हैं, तो ये भी एक मसला है। दूसरा है कि हमारे क्वेश्चनर जो हैं आमतौर पर उसके ऊपर हम बड़ा शार्ट सा नोट लिखते हैं, जिससे नहीं पता चलता कि ये रिसर्च क्या है, क्यों हो रही है और इसका सही जवाब देने का फ़ायदा किसको होगा, कैसे होगा। तो अगर ये थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आप डिवेल्प कर लें अपने रिस्पॉन्डेंट के साथ, और एक ये भी चीज़ है कि उसको ये भी थोड़ी सी आप श्योरिटी दें कि आप और वो राजदान हैं उस सारी कन्वर्सेशन के जो वो आपको दे रहा है, जिसे हम कहते हैं रिसर्च एथिक्स। तो अगर उनको भी आप फॉलो करें तो यकीनन इस पे भी अच्छा आपको रिस्पांस आएगा। तो ये भी एक वजह होती है कि लोग फिर आपको सही रिस्पांस नहीं देते, कि जब आप पूछ रहे होते हैं फिर आगे बातें निकल जाती हैं, तो इसलिए लोग कहते हैं कि बस ठीक है टिक टिक लगाएं और इनको आगे भेजें। या समटाइम हम कहते हैं कि ख्याल रखना स्ट्रांगली एग्री जो है ना पाँचवें नंबर पर लिखा हुआ है, तो वो अगर ध्यान रखते हैं कि बंदा इतने तलक से भी आया तो ख़राब तो ना करके दें, हमने क्या आंसर टिक ही लगानी है, इधर लगा लेंगे इधर, तो थोड़ा सा ब्रीफ करें तो इंशाल्लाह आपका रिस्पांस बड़ा अच्छा आ जाएगा। पेंडेमिक में ऑफ कोर्स ये एक प्रॉब्लम रहा है हमें कि पेंडेमिक में लोगों को एक्सेस करना मुश्किल है, लेकिन हमारी जो एक और चीज़ आई ऑब्जर्वेशन में वो ये कि पेंडेमिक में डाटा कलेक्शन आसान थी, इसलिए कि लोगों को आपने भेजे इंस्ट्रूमेंट और डिफरेंट आपने जो गूगल फॉर्म्स पे या मंकी सर्वेस को आपने यूज़ किया, तो वहाँ से लोगों के लिए उसको फिल करना और आपको सबमिट करना आसान था। तो इस चैनल से लोगों को रिस्पांस रेट बढ़ गया। लेकिन एक चीज़ और भी हमारे यहाँ थोड़ा सा है, हम कहते हैं कि अभी ईमेल की है तो साथ ही हम बंदे को फ़ोन करते हैं, ईमेल पढ़ ली मैंने आपको ईमेल किया, तो हम क्विक रिस्पांस चाहते हैं, तो वो थोड़ा सा डिलेड रिस्पांस होता है, फॉलो अप आपको यकीन इसमें ज़्यादा करना पड़ता है, तो ये एक इसमें प्रॉब्लम है। जी और क्वेश्चन इसमें ये क्वेश्चन है कि हम एक स्टडी करते हैं तो हमारी फाइंडिंग्स जो हैं वो किसी पहले वाली रिसर्च से डिफरेंट आ जाती हैं, तो क्वेश्चन फिर इसमें कहते हैं किस बात का है, क्या इंस्ट्रूमेंट की रिलायबिलिटी और वैलिडिटी का इशू उसमें आ गया है। ऑफ कोर्स जब आप एज ए रिसर्चर काम कर रहे होते हैं और आपने आखिर में उसको अपनी रिसर्च को सम अप भी करना है और आपने इंस्ट्रूमेंट भी खुद से डिवेलप किए हैं और आपने रिव्यू किया और जितने आपके पास फाइंडिंग्स पहले से हैं वो भी मौजूद हैं, तो उन तमाम को आपने अपनी फाइंडिंग्स का जब लगाना है तो सबसे हम समझते हैं प्रॉब्लमेटिक ये है जहाँ डिफरेंस आ जाए, लेकिन ये भी प्रॉब्लमेटिक है जहाँ सिमिलैरिटीज आ जाए। बस कैसे, एक रिसर्च लंदन के अंदर हुई और लंदन का स्कूल और ओकाडा का स्कूल क्या दोनों एक जैसे हैं, दोनों का कॉन्टेक्स्ट एक जैसा है, दोनों के टीचर स्कूल एनवायरनमेंट क्लाइमेट फैसिलिटीज एक जैसी हैं, लेकिन हम कहते हैं कि हमारी रिसर्च बिल्कुल वही कह रही है जो बरतानिया में हो रहा है, तो ये भी एक सवाल है, इसको भी जस्टिफाई करना पड़ता है क्या हर मेरी रिसर्च उनके साथ कैसे मैच कर गई भाई, वो पढ़ने वाले भी अंग्रेज, पढ़ाने वाले भी अंग्रेज, सिस्टम भी बड़ा अंग्रेजी किस्म का, हमारा पढ़ने वाला भी पंजाबी, पढ़ाने वाला भी पंजाबी, पढ़ा रहा है अंग्रेजी और स्कूल भी देसी, तो फिर रिसर्च कैसे मैच कर गई, तो ये भी एक सवाल है। तो यहाँ फिर हमें अपनी रिसर्च को दोबारा से रिविजिट करना पड़ता है, हमारे हाइपोथेसिस ठीक थे, हमारी पॉपुलेशन ठीक थी, सैम्पलिंग हमने सही की, हमारे इंस्ट्रूमेंट की रिलायबिलिटी वैलिडिटी हमने बिल्कुल सही की है, और जो डाटा हमने लिया है डाटा लेने में तो गड़बड़ नहीं हो गई, डाटा एंट्री में तो कहीं हमारी गड़बड़ नहीं है। तो इसलिए कहते हैं कि जो रिसर्चर होता है वो बड़ा रुथलेस होता है विद हिज और हर रिसर्च, वो अपनी रिसर्च के साथ रियायत नहीं करता, रिसर्च जहाँ डंडी मारने लगती है वो पकड़ लेता है उसको। तो जो रिसर्चर अपने डाटा के साथ रुथलेस नहीं होता वो सही रियलिटी नहीं निकाल सकता,
वो सारे के सारे टेम्पर्ड रियलिटीज निकलेंगे उसमें से। तो इसलिए रिसर्चर जितना अच्छा खुद से अपने आप को असर्ट करेगा और बिल्कुल खुद रहेगा वो बड़ा इम्पार्शियल, उतनी रिसर्च उसकी अच्छी बनेगी। अच्छा जी, और कोई क्वेश्चन हो तो मुझे बता दीजिएगा जी। अच्छा जी, अब एक बड़ा एकेडमिक अचीवमेंट के हवाले से इस वक्त एक बड़ा क्वेश्चन जो हम यहाँ उठाते भी हैं और अक्सर हम करते भी हैं, यूजुअली हमारे बहुत सारे एजुकेशन के टॉपिक जो हैं वो एजुकेशनल अचीवमेंट के साथ हैं, लेकिन अब एक नई डिबेट में हम चले गए हैं, नया एरा है कि व्हाई नॉट टू ब्रेक इट डाउन इन डिफरेंट फैक्टर्स। हम तो कम्युलेटिव स्कोर देख रहे हैं, उसका CGPA देख लिया, उसकी परसेंटेज देख ली, उसके ऑब्टेन मार्क्स देख लिए, लेकिन अब जो बातें हो रही हैं वो ये हैं कि ये जो उसका CGPA आया है ये बहुत सारी मुख्तलिफ किस्म की परफॉर्मेंसेज के बाद जाके बना है। तो वाई नॉट कि हम उन परफॉर्मेंसेज को देखें, उनको हम डिपेंडेंट वेरिएबल जिनको हम ले रहे हैं उनको प्रॉपर इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स के साथ जाके उनको एम्बेड करके देखें, मैच करके देखें। तो अब थोड़ा सा रिवाज जो अब बनने जा रहा है एजुकेशन के अंदर वो ये है कि हम अपने थोरेटिकल फ्रेमवर्क और कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क को ज़्यादा स्ट्रांग करें, और जो हमारे डिफरेंट कह रहे हैं लाइट सब्जेक्ट्स हैं जैसे मैनेजमेंट है या इकोनॉमिक्स है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा काम करते हैं अपने मॉडल के ऊपर। हम कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क कहते हैं या उसको थ्रेटिकल फ्रेमवर्क, तो वो इसको मॉडल कहते हैं। तो उनके यहाँ रिसर्चर जो हैं वो कई कई महीने लगा देते हैं उस मॉडल की जस्टिफिकेशन पे, उस मॉडल को स्टडी करने पे। तो इसलिए हमारे यहाँ भी ज़रूरी ये है कि हम अपने जब मॉडल्स बनाते हैं, जब उसका फ्रेमवर्क बनाते हैं, तो उस फ्रेमवर्क को हम 500 नज़रों से देखें, मुख्तलिफ लोगों से शेयर करें, सवाल उठाएं, खुद उठाएं, किसी से उठवाएं, और फिर जब हम रिसर्च लेके आएंगे मार्केट में तो वो यकीनन हमारी बड़ी साउंड किस्म की रिसर्च होगी। और उस पर जब आप काम करेंगे तो इंक्लूसिव क्लासरूम में जब आप काम करेंगे तो इट मीन्स कि यू आर डीलिंग विद डाइवर्स पॉपुलेशन, तो वहाँ पर आपको बहुत सारे पैरामीटर्स बनाने पड़ेंगे कि आप जो परफॉर्मेंस देख रहे हैं वो किस पैरामीटर पे देख रहे हैं। वहाँ अचीवमेंट पे नहीं बातें बनेंगी, इसलिए नहीं बनेंगी कि आपके पास एक ब्लाइंड स्टूडेंट भी है, एक आपके पास फिजिकली डिसेबल स्टूडेंट जो बैठा हुआ है, या आपके पास क्लासरूम के अंदर जो इंटेलेक्चुअली स्लो लर्नर या मेंटली चैलेंज कोई बच्चा ऐसा बैठा हुआ है, तो फिर उसकी परफॉर्मेंस को आप किसी और तरह से गेज करेंगे। कहीं आपका सिर्फ मकसद उसको सोशलाइज करना है विद एनवायरनमेंट, सिर्फ उसको सोशलाइज करना है कि सोसाइटी में वो कॉन्फिडेंस के साथ मूव कर सके, तो वहाँ अगर आप उससे ये एक्सपेक्ट करेंगे कि वो आपको मैथ के भी 12 चैप्टर का टेस्ट दे दे, तो वो तो कभी भी उस अचीवमेंट में पूरा नहीं उतरेगा। तो इसलिए इंक्लूजन के अंदर जब आप जाएंगे तो फिर आपको एक डिफरेंट पैरामीटर जो है उसके साथ आपको करना पड़ेगा। डिजिटल लर्निंग जो है इस वक्त पूरी दुनिया का एक फिनोमेना है, और ये भी ठीक है, लेकिन अब डिजिटल लर्निंग में भी आपको देखना पड़ेगा कि बहुत सारी चीज़ें हैं, तो लर्निंग किस तरह की हो रही है और कैसे हो रही है, और उस लर्निंग को आपने कैसे पर्पसफुल बनाना है, तो ये भी एक उसमें आस्पेक्ट है जब हम डिजिटल की बात करेंगे। तो सेकेंडली जो हमारे यहाँ आजकल डिजिटल ये मीडिया यूज़ हो रहा है, इसके अंदर भी मसाइल हैं मुख्तलिफ किस्म के। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे अगर हम इसको देखें, क्लास में हमने जो ऑब्जर्व किया यहाँ या फील हुआ में ऑनलाइन क्लासेस लेते हुए, बहुत सारे लोग लेट के क्लास ले रहे होते हैं, और समटाइम एज अ टीचर ये भी पॉसिबल है टीचर भी लेट के पढ़ा रहे हो, बहुत सारे लोग क्लास ले रहे हैं बाजार शॉपिंग भी कर रहे हैं फिर भी रहे हैं और साथ क्लास भी चल रही है उनकी। तो हमने इसको किया तो सही, लेकिन हम इसको थोड़ा सा लेयर मोड में थोड़ा ले रहे हैं, उस वजह से भी कुछ मसाइल आ रहे हैं कि हम पूरी तरह से उस लर्निंग सेशन को उस तरह से अटेंड नहीं करते, तो लिहाजा फिर हम उसके पूरे बेनिफिट्स को भी इंजॉय नहीं कर सकते। इकबाल की फिलॉसफी जो है उस पर लोग काम भी कर रहे हैं, और इकबाल जो है उसके ऊपर यहाँ पे पूरा कैलिंग रिसर्च सेंटर जिसे इकबाल एकेडमी कहते हैं वो बने हुए हैं, जो अफकार इकबाल को रिसर्च करते हैं, और इकबाल पे लोगों ने PhDs भी की हैं, इकबाल के अफकार पे भी किए हैं, तो इकबाल के अफकार पे लोग रिसर्च कर रहे हैं।
जहाँ तक इम्प्लीमेंटेशन की बात है तो ये भी मैंने आपसे कहा कि ये पॉलिटिकल विल है। आज के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो अगर आप देखेंगे तो ये विशेष के इकबाल जो है वो प्राइमरी से लेके यूनिवर्सिटी तक हर लेवल पे इकबाल को शामिल किया जाए। और आई होप सो कि जो आपका सिंगल नेशनल करिकुलम बनने जा रहा है और आ रहा है और उसके अंदर जो टेक्स्ट बुक्स डिवेल्प हो रही हैं, मुझे लगता है कि आप इकबाल को ज़्यादा वहाँ देख सकेंगे। इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर का जो विजन है या जो डायरेक्शन है उनको अपनी टीम को, वो यही है कि हर लेवल पे आपको इकबाल को मुतारफ करवाना है ताकि उसकी फिलॉसफी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्लीमेंट हो सके यहाँ पे। इस्लामिक रिसर्च जो है वो भी हो रही है और इस पर तो बहुत सारे डिपार्टमेंट खड़े हैं। इस्लामिक एजुकेशन है हमारे पास पंजाब यूनिवर्सिटी में, तो दो इसके ऊपर एक डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक इस्लामियात है तो, और एक उसके साथ शेख जायद इस्लामिक सेंटर है जिनका डोमेन ही इस्लामिक पैराडाइम के ऊपर रिसर्च करना है। हमारे यहाँ एक डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक एजुकेशन है जिसका मैंडेट ये है कि वो और उसके साथ और उसके जो स्टूडेंट्स हैं सारे के सारे, वो डिपार्टमेंट इस पे काम करेगा कि हम कैसे इस्लामाइज कर लें अपने एग्जिस्टिंग जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है, तो इसके ऊपर भी काम हो रहा है। और इस्लामिक एजुकेशन के ऊपर मलाइशिया और इंडोनेशिया यहाँ पे भी अच्छा काम जो है लोग इस पे भी कर रहे हैं, तो लिहाजा इसके ऊपर भी काम हो रहा है। स्पिरिचुअलिटी पे तो आपकी यूनिवर्सिटी में रिसेंटली पिछले हफ्ते ही एक सेंटर बन गया पूरे का पूरा सूफीज़म पे, इसका मतलब है कि आप साइंस पे भी काम हो रहा है सूफीज़म पे भी हो रहा है, तो आप तैयार हो जाएं और रिसर्च करने के लिए। इसलिए कि आपको ढंग आना चाहिए रिसर्च करने का, फील्ड मौजूद है। अच्छा जी, ऑलमोस्ट जो कोविड जो है ऑफ कोर्स कोविड के ऊपर बहुत सारी रिसर्चेस हुई भी हैं और दुनिया में पब्लिश भी हो गई हैं, हो भी रही हैं। बहुत सारे जो एमफिल के लेवल की जो स्टडीज़ हैं वो भी बहुत सारे स्कॉलर्स ने कोविड के ऊपर की हैं। लेकिन अब दो तरह के इसके डायमेंशन हैं, ज़ाहिर है हम जिस फील्ड के अंदर हैं वहाँ हम कोविड के क्या असरात हैं एजुकेशन के ऊपर और कोविड पोस्ट कोविड सिनेरियो के अंदर हमें कैसे ट्रांसफॉर्म करना है अपने एजुकेशन सिस्टम को, तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्चेज हो सकती हैं इस वक्त भी। जैसे एक एरिया मैंने आपके साथ शेयर किया जिस पे भी बहुत काम करने की ज़रूरत है और स्पेशली पीएचडी लेवल का काम या प्रोफेशनल लेवल के काम की ज़रूरत है, तो वो ये है कि हम असेसमेंट पे पोस्ट कोविड एरा में असेसमेंट पे काम करने की बड़ी ज़रूरत है कि हम कोई एक ऐसा ख़ास मैकेनिज्म लेके आए जो हर लिहाज से तमाम क्वेश्चंस को एड्रेस करता हो, उसके अंदर गैप्स जो हैं वो मिनिमाइज हो चुके हों, उसके अंदर बाहर से जो इंटरवेंशन हैं या दो नंबरियाँ जिसको आप कहते हैं वो ना हो सकती हों, जिसके अंदर फेयरनेस और ट्रांसपेरेंसी जो है वो बड़ी अश्योर्ड हो, तो वो आज भी उस पर आप रिसर्च कर सकते हैं और कोई नई चीज़ ला सकते हैं। और यकीनन अगर कोई ले आया तो वो पूरी दुनिया के लिए एक बड़ा ख़ास किस्म का तोहफा होगा। और स्पेशली पाकिस्तान में तो अभी आप देख लें कि जो कल परसों की खबर चल रही है वो ये है कि सिर्फ आवाम 10th और 12th से सिर्फ साइंस के पेपर लेंगे, बाकी नहीं लेंगे। तो सिर्फ यही वजह है, ये चलते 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 हम यहाँ तक पहुँचे हैं कि जाना हमें पेपर पेंसिल पे है और जाना हमें फिजिकल एग्जिस्टेंस जो हमारा सिस्टम है उस पे है। अब मिनिमाइज करेंगे इंट्रैक्शन हम कैसे कम से कम कर सकते हैं, तो वो यही था कि पहले मरले पे आप उनको मिनिमाइज करें, क्लासरूम को और सिलेबस को आप स्क्वीज करें, और अगले मरले पे आया कि आप सब्जेक्ट्स को स्क्वीज कर लें और लैंग्वेजेस और वो छोड़ दें और सिर्फ उनको असेस कर लें आप। तो अब इस तरह के फिर जुगाड़ जो है वो तो लगते जाएंगे अगर हमारी तरफ से कोई अच्छी ऑथेंटिक रिसर्च इसके ऊपर नहीं आएगी। तो पाकिस्तान में कितना बड़ा स्कोप है इंक्लूसिव एजुकेशन का? पाकिस्तान में अब इंक्लूजन जो है वो डिबेट से निकल के प्रैक्टिस पे चली गई है। पिछले जो हमारे दो डेकेड गुजरे हैं उसमें ये डिबेट में रही है बात कि इंक्लूजन पॉसिबल है या नहीं है, इंक्लूजन अच्छी है या बुरी है, इंक्लूजन के बारे में पेरेंट्स क्या कहते हैं और टीचर्स क्या कहते हैं। तो वो जो एक डिबेट थी परसेप्शंस पे कि लोगों की रेडीनेस पे, तो वो काम होते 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 अब इस वक्त जहाँ हम पहुँच गए हैं
वो इंक्लूजन प्रैक्टिस में जाने की बातें हो रही हैं। इसलिए हो रही है कि दुनिया शिफ्ट कर रही है नए पैराडाइम पे। इंक्लूजन की वर्किंग हो चुकी कि इंक्लूसिव एजुकेशन सेटअप के अंदर अगर आप एजुकेशन को ले जाएंगे तो आपकी कास्ट ऑफ एजुकेशन कम हो जाएगी। एक स्पेशल स्कूल पे जितनी कास्ट है उसके बदले में आप कई दर्जन जनरल स्कूल जो है वो चला सकते हैं। सिंपल सी अगर आप इतनी बात देखें, हम इंक्लूजन को एक नज़र से देख रहे हैं और वो सिर्फ नज़र है डिसेबिलिटी के परस्पेक्टिव में, और ये उसकी एक लिमिटेड डेफिनेशन है इंक्लूजन की। इंक्लूजन सिर्फ डिसेबिलिटी को वेलकम नहीं करती, इंक्लूजन तमाम जितने भी हमारे पास डिसएडवांटेज ग्रुप्स हैं उन सबको वेलकम करती है स्कूल के अंदर। इंक्लूजन किसी को भी नो नहीं कहती, देयर इज नो नो इन इंक्लूजन फॉर एनी बॉडी टू एक्सेस ऑफ एजुकेशन। इंक्लूजन कहती है कि हर बच्चे का एक्सेस टू एजुकेशन राइट है और उसको नियर बाय स्कूल, जो उसके नेबरहुड स्कूल है वहाँ पे, अगर आप इंक्लूजन पे चले जाएं तो आपके शहर आलूदगी से बच जाएंगे। एक नई बात आज मैं आपसे करने जा रहा हूँ, हम लाहौर के अंदर देखें कोविड में सड़कें खाली हैं, स्कूल खोल लें आप मंडे से, अब देखिएगा कितनी ट्रैफिक बढ़ जाएगी, कास्ट कितनी आएगी, पेट्रोल कितना खर्च हुआ, ह्यूमन रिसोर्स, सड़कों का वी ए टीयर, गाड़ियों का वी ए टीयर, ये क्या है? बंदा रहता है एक महल्ले में है, बच्चा दसवें महल्ले जा रहा है। तो इंक्लूजन की फिलॉसफी है यू हैव टू इम्प्रूव द नियर बाई स्कूल, हर गली महल्ले का स्कूल इतना इम्प्रूव करें, क्वालिटी उसकी वो हो, स्टैंडर्ड उसके वो हों कि जो पूरे यूनिफॉर्म हों आपके शहर में, किसी बंदे को एक महल्ले से दूसरे महल्ले में बच्चा दाखिल ना करवाना पड़े, कहीं ट्रैवल ही ना करना पड़े। तो जब हर बच्चा नेबरहुड स्कूल में दाखिल हो जाएगा तो सारे ऑफिस आबाद हो जाएंगे आपके, 12 बजे ऑफिस में लोग भागना शुरू कर देते हैं बच्चों को लेने के लिए। तो जब नियर बाई स्कूल में है तो बच्चा आराम से खुद ही घर पहुंच जाएगा, इसलिए दूसरी गली में तो स्कूल होगा। तो इंक्लूजन इम्प्लीमेंटेबल है, इंक्लूजन अब इम्प्लीमेंट हो रही है। हम सिग्नेटरी तो बहुत पुराने थे, हम 1994 से सिग्नेटरी हैं कि हम दुनिया के साथ चलेंगे और अपने सिस्टम को सेग्रीगेशन से हटा के इंक्लूजन पर लेके जाएंगे, इसलिए कि इंक्लूजन हमारी सोसाइटी की ज़रूरत है। और हमने कंपार्टमेंटलाइजेशन जो की है इसमें, तो हमारे एजुकेशन सिस्टम में फ़िरके बन गए हैं और हर फ़िरका दूसरे को कबूल नहीं करता। एचिसोनियन का एक फ़िरका है और इसी तरह से रावियंस का दूसरा फ़िरका है, टार्टियंस का तीसरा है, कैडेट्स का चौथा है, और जितने प्राइवेट आपके फ़िरके बन गए हैं वो अलग से हैं। तो अब हमारी पहचान बन गए हैं वो, हम लोगों को बड़े फख्र से बताते हैं कि मेरा बच्चा फलान स्कूल पढ़ता, 15,000 इसकी फीस है और अभी ये नर्सरी में है, फिर इसके बाद इसने नर्सरी सीनियर में होना है, फिर उसके बाद इसने केजी में जाना है, फिर प्रेप में जाना है, फिर वन में जाना है। तो ये बिजनेस मॉडल है पूरे का पूरा दुनिया में। तो ये जो बिजनेस मॉडल यहाँ पे इम्प्लीमेंटेड है, सबसे लोग उससे जब तक निकलेंगे नहीं सोसाइटी में इंक्लूजन नहीं आएगी। तो इसलिए इंक्लूजन का बहुत स्कोप है, अगर आप इस पे काम करना चाहते हैं तो प्लीज़ कम फॉरवर्ड और इसके ऊपर अच्छे चीज़ें लें और इसकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर अभी काम करें कि किस तरह से हम इसकी इम्प्लीमेंटेशन को इजी बना सकते हैं ताकि गवर्नमेंट्स करना चाहती हैं और इजीली वो कर सकें इस पे। जी यही क्वेश्चन है चैट में जो थे, आई होप सो एड्रेस हो गए। अगर किसी का कोई क्वेश्चन रह गया है तो यू कैन आस्क, फिर हम इसको वाइंड अप करें। मैम आई थिंक ऑल क्वेश्चन हैज आंसर्ड। एक क्वेश्चन आया है बड़ा इंटरेस्टिंग है, कहते हैं कौन सी क्वालिटेटिव रिसर्च अच्छी होती है या क्वांटिटेटिव, दोनों बड़ी अच्छी हैं दोनों बड़ी गंदी हैं। अगर सही जगह पे जो भी लग जाए ज़बरदस्त है, जब सही जगह पे नहीं लगाएंगे तो बड़ी गंदी है। तो ये रिसर्चर ने फैसला करना है कि उसके प्रॉब्लम के हिसाब से कौन सा रिसर्च डिज़ाइन बेस्ट सूटेड है। अगर बेस्ट सूटेड लग गया हाँ वो क्वांटिटेटिव या क्वालिटेटिव है तो वो ज़बरदस्त है, लेकिन अगर उसने जुगाड़ लगा लिया, लगनी क्वांटिटेटिव थी लगा क्वालिटेटिव थी, या प्रॉब्लम उसका क्वालिटेटिव था लगा उसने क्वांटिटेटिव दी, तो फिर मसला हो जाएगा। तो इसलिए दोनों इक्वली गुड हैं अगर सही जगहों पे लगेंगे तो।
और दोनों के अंदर फिर लिमिटेशंस आ जाएंगी अगर आपने सही जगह ने इस्तेमाल ना किया तो। ये डिपेंड करेगा आपके रिसर्च प्रॉब्लम पे, जो क्वेश्चन आपने उठाए थे, जो हाइपोथेसिस की बातें आप कर रहे थे, उन पे डिपेंड करेगा कि आपने मेथड कौन सा यूज करा। जी डॉक्टर साहब, आपकी आवाज बहुत हल्की आ रही है, बहुत लाइट है। अच्छा अब आ रही है? यस मैम, बेहतर है, आप बेहतर है। हाँ जी, थैंक यू सो वेरी मच सर। वाकई ये बहुत ही अच्छा सेशन था आपके साथ, और हम होप करते हैं कि नेक्स्ट भी आप टाइम स्पेयर करेंगे और आप हमारी फैकल्टी और स्टूडेंट्स के लिए इसी तरह का अच्छे रिसर्च व्यूज जो हैं वो शेयर करेंगे। और मैं स्पेशली आपका तहे दिल से रियली थैंकफुल हूँ कि आपने हमारे लिए इतने अपने बिजी स्केड्यूल से टाइम निकाला। और इसके साथ साथ हमारी जो इसकी इस सारे वेबिनार की रूए रवान थी, इकरा आसिम और हिरा एकाश, मैं इन दोनों को भी बहुत थैंकफुल हूँ कि इन्होंने अपनी काफ़ी सारी एफर्ट्स लगा के इस लेक्चर को सक्सेसफुल बनाया। थैंक यू सो वेरी मच टू एवरीवन। थैंक यू वेरी मच मैम। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू मैम। थैंक यू सो मच। I would like to thank our participants for their time and presence. Stay blessed. May you all be safe in this pandemic time. Take care. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Thank you very much.